أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين
صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاك الله. شروع اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے. پیغمبر مومنوں پر ان کی جانوں سے بھی زیادہ حق رکھتے ہیں اور پیغمبر کی بیویاں ان کی مائیں ہیں اور رشتہ دار آپس میں کتاب اللہ کی روح سے مسلمانوں اور مہاجروں سے ایک دوسرے کے ترکے کے زیادہ حقدار ہیں. مگر یہ کہ تم اپنے دوستوں سے احسان کرنا چاہو تو اور بات ہے. یہ حکم کتاب یعنی قرآن میں لکھ دیا گیا ہے. صدق اللہ العلی العظیم. سورہ احزاب کی آیت نمبر 6 قاری حسیب خان صاحب نے یہاں پہ پیش کی. بہت شکریہ, جزاک اللہ, بہت خوب انداز, ماشاءاللہ. تمام حاضرین, تمام ناظرین پی ٹی وی کی یہ خوبصورت ٹرانسمیشن جہاں جہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں, پاکستان میں, پاکستان سے باہر, سب کو میری طرف سے, پی ٹی وی کی طرف سے السلام علیکم. امید کرتا ہوں آپ جہاں بھی ہیں خیر و عافیت سے ہیں اور آپ کے روزے بہترین انداز میں گزر رہے ہیں. پہلا عشرہ اس ماہ مبارک کا, اس مبارک مہینے کا پہلا عشرہ ختم ہونے کو ہے. ناظرین گرامی, مجھے اور آپ کو جائزہ لینا چاہیے کہ کیا ہم نے کچھ ایسا کیا کہ ہم نے اپنے رب کو راضی کیا, کیا ہم نے کچھ ایسا کیا کہ ہم نے رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کیا, کیا میں نے اور آپ نے کوئی نیکیاں کمائیں, عبادات کی, کہاں اپنا وقت گزارا. یہ جائزہ لینا بہت ضروری ہے کیونکہ ابھی بھی بہت سے دن رمضان المبارک کے باقی ہیں. ایسا نہ ہو کہ وقت ہاتھ سے نکل جائے اور پھر رب جانتا ہے کہ ہمیں دوبارہ یہ ماہ نصیب ہو یا نہ ہو. ناظرین گرامی, آج جس ہستی کا ہم ذکر کریں گے ان کے وصال کا دن ہے. خاص ذکر, خاص ہستی, سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ ذاکرہ شاکرہ. کیا ان کے لقب ہیں, کیا خوبصورت ان کے نام ہیں, کیا خوبصورت ہستی ہیں. ناظرین گرامی, چار ایسی خواتین جس کا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن کا ذکر کیا کہ وہ بہترین خواتین ہیں دنیا بھر میں. حضرت آسیہ کا ذکر آتا ہے, حضرت مریم کا ذکر آتا ہے, حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کا ذکر آتا ہے اور حضرت خدیجہ الکبریٰ کا ذکر آتا ہے. اور آج یہی ہستی ہیں حضرت خدیجہ جن کا ہم ذکر خیر جاری و ساری کریں گے اور ان کے ذکر سے اس محفل کو منور رکھیں گے انشاءاللہ تعالی. ناظرین گرامی, بے شمار ایسے واقعات جو رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور حضرت بی بی خدیجہ الکبریٰ کی زندگی سے ہمیں ملتے ہیں جو میرے اور آپ کے سیکھنے کے لیے ہیں. بی بی خدیجہ وہ خاتون کہ رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جن کے ذریعے غنی کیا. قرآن پاک کی ایک آیت کہ کیا ہم نے تمہیں غنی نہیں کیا, وہ غنی کرنا یہی تو تھا کہ بی بی کا ساتھ دیا. ایک ایسی خاتون کا ساتھ جنہوں نے اپنی مال و دولت تمام کی تمام, تمام کی تمام اپنی تمام دولت اپنے شوہر کے قدموں میں رکھی اور کہا کہ جس طرح چاہو اس کو خرچ کرو, جس طرح چاہو اس کو استعمال کرو, جس طرح چاہو دین اسلام کی راہ میں اس کو لٹا دو. ناظرین گرامی, ایک واقعہ جو وحی کا جو ایک ظاہری آغاز جب ہوتا ہے اس سے پہلے کا واقعہ, کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ 40 سال کی عمر میں ظاہری وحی جو آنا شروع ہوئی اس سے پہلے ہی آپ کا میاں اور بیوی کا ساتھ تھا. ایک مرتبہ رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ سے باہر گئے اور واپس آئے تو کچھ پریشان حال تھے, چادر لے کر کے لیٹ گئے اور سوچ میں پڑ گئے. بی بی نے بھانپا کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو پریشان ہیں,
आपसे आकर पूछती हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बताइए कि क्या माजरा है, क्यों परेशान हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने मदीना से बाहर एक बस्ती से मेरा गुजर हुआ तो मैंने देखा कि वहाँ पे बेयारो मददगार लाचार बहुत से लोग हैं जिनके पास ना कुछ खाने को है, ना कुछ पीने को है, ना कुछ पहनने को है, ना सर छुपाने की छत मौजूद है। तो मेरा दिल चाहता है कि मैं उनकी खिदमत करूं, मैं उनको कुछ दूं, लेकिन इस वक्त मेरे पास कोई मालो दौलत मौजूद नहीं है। बीबी उठी इस मौके पर और बीबी ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि आप तमाम जो बड़े बड़े यहाँ पे कबीलों के सरदार हैं उनको दावत दीजिए कि मेरे घर पर आएँ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम कबीलों के बड़े बड़े सरदारों को दावत देने गए, उनको घर बुलाया। उनके आते आते जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए तो क्या देखते हैं कि बीबी ने अपनी तमाम दौलत, अपना तमाम माल, अपनी तमाम अशरफियाँ सोने की भर के सामने रख दी। और वो इस कदर, कहा यह जाता है, लिखने वाले ने लिखा कि वो एक बहुत बड़ा पहाड़ की मानंद एक पूरा अशरफियों का सिलसिला ऐसा बन गया जो एक शख्स के सामने अगर था तो वो दूसरे शख्स को देख नहीं पाता था। तो बीबी ने तमाम सरदारों को इसलिए बुलाया और कहा कि आप सब गवाह रहिएगा, आप सब गवाह रहिएगा कि मैंने अपनी तमाम दौलत, अपना तमाम माल, अपना सब कुछ रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में रख दिया, निछावर कर दिया, ताकि ये दीन इस्लाम की खिदमत करे और जो इनके जी में आए वो करें। बीबी ऐसी हस्ती कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ा सा परेशान देखा और ये काम किया। नाज़रीन गिरामी, एक ऐसा वाक़या जो मेरी नज़र से गुजरा जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ वो ये कि आप देखिए क्या हस्ती हैं बीबी, कि एक मरतबा जिब्रील अलैहिस्सलाम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बीबी खतीजा आ रही हैं प्याले में, उनके पास आपके लिए कुछ खाने को है, आप उनको सलाम कहेगा रब ताला का, यानी आपके रब ने, आपके अल्लाह ने उनको सलाम भेजा है, तो उनको सलाम कहेगा रब ताला का और उनको सलाम कहेगा मेरा। ऐसी हस्ती जिसको रब सलाम भेजे। नाज़रीन गिरामी, ये वही हस्ती है जो शेबी अबी तालिब के वक्त एक ऐसी शहजादी को इतना मुश्किल वक्त गुजारना पड़ा कि पेट पर पत्थर बांधने पड़े, पत्ते खाने पड़े और फिर उसी वजह से आपका विसाल भी हुआ। उस साल को आमुल हुज़्न कहा गया, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस साल को आमुल हुज़्न कहा, सोग किया और सारी ज़िंदगी ता हयात बीबी को याद करती रही। ये वही बीबी हैं जिनका जिक्र करेंगे, जिनके ज़रिए जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो साहबजादे हैं वो बच ना पाए तो कुफार ने उनको ताने दिए कि तुम्हारी नस्ल कैसे चलेगी माज़ल्ला। तो अल्लाह ताला ने इन बीबी के ज़रिए कौसर इनायत की। बीबी फातिमा जिनका हम जिक्र करते हैं, और आप ये देखिए कि बीबी फातिमा तो जहरा के ज़रिए ही ये नस्ल जो है वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगे बढ़ी। बेशुमार ऐसे फ़ज़ाइल, बेशुमार ऐसे वाक़यात, बेशुमार ऐसे क़िस्से जो आज के मियाँ बीवी को ये देखना चाहिए किस तरह एक अजीम बीबी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करती थी और उसके साथ साथ एक बिज़नेस मॉडल भी रन करती थी, एक बहुत बड़ा कारोबार भी चलाती थी। माशरे में किस तरह उन्होंने भलाई फैलाई, ये आज की औरत को सीखना है। जनाब आगे बढ़ते हैं और हम बुलाएंगे हमारी बहुत ही ज़बरदस्त साथी हैं, हमारी होस्ट हैं। प्लीज़ वेलकम राबिया अनम। शुरू अल्लाह के नाम से, उस पाक परवरदिगार के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम एहसन आपको और जितने यहाँ पर हमारे हाजरीन बैठे हैं, हमारी प्यारी प्यारी ख्वातीन, बहनें, बुज़ुर्ग, हमारे भाई, आप सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। पाकिस्तान टेलीविज़न के जितने भी नाज़रीन इस वक्त हमें टेलीविज़न स्क्रीन्स पर देख रहे हैं, पाकिस्तान भर में, हर बड़े शहर में, हर छोटे बड़े गाँव देहात में, हर गली कूचे में, पाकिस्तान के किसी भी कोने में हों, पाकिस्तान से बाहर किसी मुल्क में हों, या फिर आप हमें हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स खासकर यूट्यूब लाइव के ऑप्शन के ज़रिए देख रहे हैं, आप सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्ला। इस्लाम तो आज भी मकरूज़ है खतीजा तेरा, और
क्या खूबसूरत आज आपने ये जो गुफ्तगू की आगाज़ में एहसन, उसमें इतनी सारी चीज़ें हमारी औरतों के लिए. आज हम कहते हैं वुमेन एम्पावरमेंट की हम बात करते हैं, एंटरप्रेन्योर विमेंस की हम बात करते हैं, यानी वो ख़वातीन जो अपना घर भी चला रही हैं, जो कि एंटरप्रेन्योर्स भी हैं, अपना बिज़नेस भी चला रही हैं. ये तो दीन इस्लाम की पहली बिज़नेस वुमेन है. ये वो ख़ातून के जिन्होंने अपनी दौलत और मैं कहती हूँ मोहब्बत, अपनी आजिज़ी, अपना घर बार, सब कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन इस्लाम के सामने उनके कदमों में रख दिया. बेशक, और आपकी क्या पर्सनालिटी है कि अम्मा आयशा फरमाती हैं कि मुझे किसी बीवी पर, किसी जौजा पर रसूलुल्लाह की इतना रश्क नहीं हुआ जितना अम्मा खदीजा पर हुआ. और वो कहती हैं कि वो तो मेरे निकाह से पहले ही वो इस दुनिया से चली गई थी, लेकिन रसूलुल्लाह जब भी कोई जानवर ज़िबह करते, बकरियाँ ज़िबह करते, तो उसका जो गोश्त का एक अच्छा खासा हिस्सा होता वो बीबी खदीजा की सहेलियों को भिजवाया करते थे. यानी रसूल अल्लाह की आप मोहब्बत का अंदाज़ा देखिए, और आप जिन पर अल्लाह ताला सलाम भेजते हैं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम सलाम लेकर आते हैं. और क्यों? क्योंकि ऐसा, अगर आप ज़ाहिर है हमने ज़ियारतें की हैं गारे हिरा को, अभी भी देखते हैं तो वो कितना तवील और मुश्किल सफर है. इतना मुश्किल है, बाकायदा स्टेप्स तोड़ के बनाए हैं, फिर भी वहाँ पहुँचना बहुत मुश्किल है. और जब वही नाजिल हो रही है तो आप रोज़ाना खाना बनाकर रसूलुल्लाह के लिए लेकर जाती हैं. ये अदा अल्लाह ताला को इतनी पसंद आई कि अल्लाह ताला ने आपके ऊपर सलाम भेज दिया. सुभान अल्लाह. क्या वो खातून ऐसी नहीं थी जिन्हें हम कहें कि वो घर में रहने वाली खातून या वो एम्पावर्ड नहीं थी? वो बहुत एम्पावर्ड खातून थी. वो ऐसी थी कि उनका सामान पहुँचता था तो मार्केट्स ओपन होती थी. कहते ना भाई, फला के सामान से मार्केट ओपन हुई, उनके सामान से मार्केट्स ओपन होती थी. और सबसे ज्यादा पसंद उनका सामान किया जाता था. लेकिन वो अपने लिए खुद अपना फैसला करके अपने जिंदगी के साथी को चुन रही हैं, और इस बात पर नहीं चुन रही कि उसके पास पैसा उतना ही है जितना मेरे पास है या नहीं, बल्कि वो कह रही हैं कि तो सबसे सादिक है, ये तो सबसे ज्यादा अमीन है, इसलिए मेरे निकाह का पैगाम आप इनके पास लेकर जाइए. यानी आप चॉइसेस देखिए उनकी जिंदगी की कि उन्होंने किस तरह से दुनिया का, कायनात का सबसे बेहतरीन इंसान उन्होंने अपने लिए चुना, सदाकत और अमानत को देखते हुए, पर्सनालिटी को देखते हुए, माशाल्लाह. तो आज तो आपने क्या ही जिक्र खैर. बिल्कुल. और बीबी खदीजा का जब जिक्र करते हैं तो आप यकीन करें राबे, ये ऐसी हस्तियां हैं कि इनकी बात करते हुए जज्बाती इंसान हो जाता है, कि ये बहुत, इनका नाम लेना भी हमारे लिए बड़ी सादत की बात है ऐसी हस्तियों का. अच्छा, कुरान पाक की जो तलावत अभी पेश की गई उसमें उम्मातुल मोमिनीन का खास तौर पर जिक्र किया गया कि तमाम मोमिनों की माएँ हैं. तो ये हमारे पे लाजिम है, फ़र्ज़ है कि इन लोगों का जिक्र करें, इनकी बात करें, इनसे मोहब्बत करें. सीरत पढ़ाएं. बिल्कुल, सीरत पढ़ाना बहुत ज़रूरी. जनाब, आज इन्हीं का जिक्र खैर रहेगा, इन्हीं की बात रहेगी, और ऐसी हस्तियों को जब याद करते हैं तो यकीनन महफिल में बरकत नाजिल होती है. तो अल्लाह की जब बरकत नाजिल हो तो दुआ भी करनी चाहिए, और के साथ साथ यहाँ पे कलाम पेश किया जाता है. तो यशवीन और उनकी टीम बहुत ही खूबसूरत अंदाज में हर रोज की तरह आज भी कलाम पेश करेंगे. जी, हो जाए हो जाए, राही कोई
अस्सलामुअलैकुम। रमजान पाकिस्तान की लाइव ट्रांसमिशन आप लोग देख रहे हैं, आपको वेलकम बैक कहते हैं। आज का स्पेशल दिन इस तरह से स्पेशल है कि हम आज अपनी महफिल में हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जिक्र करेंगे। उसके साथ साथ राबिया और हमारे जितने भी लोग बैठे हुए हैं उनके लिए एक ये भी ख़ास दिन है कि आज का वो दिन जो 10 रमज़ान इससे मंसूब है कि दीन इस्लाम सिंध में दाखिल हुआ, यानी हज़रत खालिद बिन वलीद के ज़रिए मोहम्मद बिन कासिम की जब हम बात करते हैं, हज़रत मोहम्मद बिन कासिम की जब हम बात करते हैं, उनके ज़रिए दीन इस्लाम इस धरती पे आया, किस तरह से फैला, तो उनका भी जिक्र खैर यहाँ पे हम आज ज़रूर करेंगे। वासिल भाई हमारे साथ मौजूद हैं। वासिल भाई, आप जानते हैं योम बाबुल इस्लाम कहा जाता है आज दिन को। कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? इनको इस बारे में काफ़ी कुछ पता होगा, आप कुछ कहना चाहेंगे अगर वासिल भाई, क्योंकि आपकी इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी है, रियली अप्रिशिएट। बहुत शुक्रिया आपका। आज के दौर में इसी पे हम बात कर रहे थे, जो इन्फॉर्मेशन होती ना, ये बहुत ज़्यादा डेटा हो चुका है, हमारे जहनों पे बम्बारमेंट हो जाती है इन्फॉर्मेशन की, और हमारा जहन नहीं उनसे संभाल सकता। तो इन्फॉर्मेशन से ज्यादा जो चीज़ें वो फॉर्मेशन है, शख्सियत का बनना है, इन्फॉर्मेशन से ज्यादा फॉर्मेशन, हाँ, या आप यूं कह लीजिए इनफॉर्मेशन है। थोड़ा सा पॉज दे कि अपनी अंदर की फॉर्मेशन, असल इन्फॉर्मेशन का मकसद ये है। हाँ। तो हमने क्या किया कि जितना मालूमात में उसको अपनी अकल के जरिए समझना तो शुरू कर दिया। इंटेलेक्चुअली बहुत तेज हो गया आज का 21वीं सदी का जो इंसान है, लेकिन जज्बाती तौर पे उतना ही वो मुंतशिर हो गया, वो स्टेबल होना बहुत जरूरी है। तो हमारा जो दीन है ये हमें अकीदे के जरिए सबसे पहले जो चीज सिखाता है मोहब्बत सिखाता है, जिसका ताल्लुक जज्बात के साथ होता है, जज्बात का स्टेबल होना। फनून भी हमें यही सिखाते हैं कि जज्बात को स्टेबल किया जाए। आपने कहा ना बहुत फास्ट हो गया हर चीज, हम इमोशनली
कभी भी, मैं आज आपकी खताती के बारे में सोची थी, अब तो AI टेक्नोलॉजी आ गई है, वहाँ पर तो आप कुछ भी कोई भी चीज़ लिख दें या उन्हें बताएं तो वो आपको बना कर दे देते हैं, भाई फलां एक्टर की तस्वीर फलां एक्ट्रेस के साथ बना दें वो बन जाएगी, आप फलां जो है इस तस्वीर को लेकर चले जाएं पुराने लाहौर के एरिया में वो बना के दे देंगे, तो खताती भी तो अब AI के ज़रिए हो सकती है, तो फिर लोग कहेंगे जी हम क्यों इस तरह खताती करें इतनी मेहनत से जब हमें कोई चीज़ तैयार मिल जाएगी। बिल्कुल सही है, दो चीज़ें होती है, एक होती है क्राफ्ट, एक होता आर्ट। क्राफ्ट जो वो टेक्निक है, स्किल है, यकीनन AI के पास बहुत अच्छी है किसी भी चीज़ की हो, लेकिन जो आर्ट है ना वो सिर्फ स्किल नहीं है, वो विजन भी है साथ। विजन जो ना वो बहुत ज़रूरी होता है कि विजन किस मुआशरे के लिए आप काम करें, किन लोगों के लिए करें, किन हालात के लिए करें, वो जो विजन है वो आर्टिस्ट की प्रॉपर्टी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो वो आर्टिस्ट का है। अच्छा, उसकी फील ऑब्जर्व, उसकी कंपोजिशन भी आप एक बड़ी हमारी अपनी होती है, हमारे कॉपीराइट्स उसके हवाले से होते हैं कि हमारा एक उस दिन राबिया लिखा तो वो फोर्थ का बनता है ना, चार का हिस्सा, तो इन्होंने हर चीज को बताया कि वो चार है, मतलब रुकते भी हैं तो इन्होंने चार का वो बनाया किसी तरह, मतलब जो भी वो सारा, तो ये कंपोजिशन का बात है, ये वाला जो इंटेलेक्ट है, ये जो जज्बात है, सबसे बड़ी बात है कि जो AI चीज जो भी प्रोड्यूस करेगा वो एक वर्थलेस सी सेंस में होगी कि ना उसमें कोई इमोशन होगा, ना उसमें कोई फीलिंग्स शामिल होंगी। ये बात, अब ये शख्स जो यहाँ पे बैठ के जो लिख रहे हैं उसके अंदर किस तरह से इंफॉर्मेशन भी है, फीलिंग्स, जज्बात, अकीदे के साथ लिखना, वो अकीदा कहाँ है जो इंसान के है कि जो AI का काम है ना वो सिर्फ और सिर्फ मैकेनिकल एनर्जी को कैरी कर रहा है, व्हिच इज यूजलेस। हमारा काम ये ह्यूमन एनर्जी, स्पिरिचुअल एनर्जी को कैरी करता है, और इसका जो इम्पैक्ट वो स्पिरिचुअल है, वो जो इम्पैक्ट है अगर अपने प्रोसेस के एतबार से देखा जाए वो सिर्फ मैकेनिकल है। तो आर्ट का मकसद जो होता है वो आपके जज्बात को, और आजकल राबिया जो इतनी लोगों में इस्तराबी, बेचैनी, डिप्रेशन, एंजाइटी पाया जाता है, यकीनन केमिकल इम्बैलेंस तो है, लेकिन उसके साथ साथ ये जो हम लोगों का एक स्पिरिचुअल कनेक्शन टूट गया ना आपस में, जो एक तार अल्लाह ने जोड़ के हमें भेजा है वो तोड़ दिया है, चाहे वो रिश्तों में हो, दोस्ती में हो, अपने लोगों में हो, हर चीज में वो तार टूट गया। याद करें जब फोन उठा के आप किसी का नंबर याद करते थे और फिर डायल करते थे, वो भी खत्म हो गया। मैं कहती हूं उसमें बड़ी आपकी एनर्जी, अब आपको ज्यादा से ज्यादा दो नंबर याद होंगे या तीन याद होंगे, चार याद होंगे, हां बस मियां का याद है और अपना शायद याद है, घर का शायद, अम्मी अब्बू का याद हो शायद, हां घर का भी याद मोहब्बत ही असल में इंसानियत की मेराज और ये बड़ा खूबसूरत वर्द है, या वदूदों का जो वर्द है, कितने बड़ा जबरदस्त, बिस्मिल्लाह कीजिए, आगे बढ़ते हैं जी, आगे तो हमें बढ़ना है और हम किचन में बढ़ते हैं, नीचे उतरते हैं फिर आगे बढ़ते हैं जी। आइए समीरा, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम, आपको ये हेयर स्टाइल बहुत सूट कर रहा है, एंड आई वुड रियली लाइक टू से, यार ये दुर्रे फिशा जैसी नहीं लगती थोड़ी थोड़ी? हां हां बिल्कुल, बहुत अच्छी माशाल्लाह, हमारी जो एक्ट्रेस है, सच अ वंडरफुल कॉम्प्लीमेंट, वाकई आप थोड़ी दुर्रे फिशा जैसी, और मैं वहां पर देख रही हूं कि और किस जैसी लगती हैं, सुंबल जो आई हुई थी उनसे भी थोड़ा थोड़ा इनका हल्का फुल्का एक, मुझे लगता है बस वो समिया की अपनी लुक बननी चाहिए यार। हनी मैं वैसे बात है, खूबसूरत खवातीन का जो एक झलक है वो कुछ कुछ इनमें आ रही है, तो क्या बात है भाई, मुझे लगता है मैं सेगमेंट नहीं कर पाऊंगी, एक और खई बनेगा तो आप और एहसन कर सकते हैं मेरे ख्याल में, एक और खई, अच्छा प्ले एक साथ, जी जी जी, ठीक है जी। आज का जायका क्या है? आज का जायका जो है, यू गाइस आर इन फॉर अ ट्रीट, हमारे पास एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन तीन रेसिपीज बन रही हैं और क्या? साथ में एक ड्रिंक अलग बनेगी, क्योंकि कल हमने थोड़ी बिस्ती जी कर दी थी कि भाई इतना थोड़ा सा तवा चिकन मैंने कहा कि अब आप जो है वो श्रिंक, वो तवा चिकन लग रहा है श्रिंक हो गया है, वो चीज श्रिंक नहीं, नहीं वो छोटे से देखने में इतना था उसके वो इतना नहीं, वो छोटे से बोल में ही चिकन लेकर आई थी भाई, इतना सा चिकन था तो इतना ही बनेगा हमारे पास, वी हैव गॉट अ पैक लोडेड यहां पे हमारा किचन होगा, हम लोग तीन तीन रेसिपीज बना रहे हैं, यानी आज अगर किसी की इफ्तार पार्टी है तो वो बिल्कुल इसको आप बहुत आसानी से बना सकते हैं, सब कुछ हमारे किचन में लाइव एक घंटे के अंदर बनेगा, दैट मींस आप लोग भी अपने घर में आराम से बना सकते हैं। क्या क्या बन रहा है? हमारी पहली रेसिपी जो है वो है चिकन सैलेड, चिकन सैलेड, चिकन सैलेड है, लेकिन इसको खाते हुए आपको कभी भी नहीं लगेगा कि आप एक सैलेड खा रहे हैं या फिर आप बोरिंग चीज़ें खा रहे हैं, और आपकी नज़रें इतनी, वो इतना मज़े का बनेगा कि आपको जो फ्राइड आइटम्स आपकी रखी हुई होंगी आप उनकी नज़रें भी नहीं पड़ेंगी, यानी आंखों को भी अच्छा लगेगा, बिल्कुल, इट्स सो गुड, सो टेस्टी, यू गाइस शुड डेफिनेटली ट्राई, जस्ट टेस्टिंग लाइक अ वाओ, ठीक है डन। दूसरी हमारी रेसिपी जो है दैट इज द एवर फेवरेट फ्रूट
चाट. फ्रूट चाट. ओके, सो व्हाट इज योर फ्यूजन इन द फ्रूट चाट? फ्रूट चाट जो है वो हम लोग बनाएंगे ऑल पर्पस क्रीम और हमारे कर्शी जाम शीरी के साथ. तो आपको एक क्रीमी सा टेस्ट देगा वहां पे. क्रीमी वाली जो फ्रूट चाट है ना, वो क्रीमी फ्रूट चाट बन रही है. अच्छा, दो तरह की होती है, एक तो नमक मिर्च लीमू डाल के या माल्टा ऊपर डालते हैं, थोड़ा स्पाइसी सा मसाला डालते हैं. क्या बोलते हैं उसको? चाट मसाला. चाट मसाला. वो वैसे इजी भी होती लोग, लेकिन जो दूसरी बनती है जिसमें खजूर भी, बादाम भी, थोड़ी क्रीम भी, वो बड़ी मजे की बनती है. वो बहुत ज्यादा रिफ्रेशिंग होती है, चटपटी के बजाय वो बहुत मीठी फ्रेशिंग होती है. और तीसरी हमारी जो रेसिपी है वो है क्रीम ऑफ पोटैटो सूप. हम लोग अपने यहाँ पे क्रीम पर आते हैं, क्रीम ऑफ पोटैटो सूप पे. नहीं, चिकन सैलेड है. चिकन सैलेड है, सॉरी. यस, चिकन सैलेड के लिए हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे कॉर्न 1/4 कप, प्याज 1 छोटा, आइसबर्ग 1 छोटा, खीरा 1 अदद, गाजर 1 अदद, चिकन 100 ग्राम, नमक और काली मिर्च हर में ज़रूरत, लाल मिर्च पाउडर 1 खाने का चम्मच, जीरा पाउडर 1 खाने का चम्मच, सरसों का है जो 2 चाय का चम्मच, सिरका 1 चाय का चम्मच, लीमू का रस 1 चाय का चम्मच, नमक और काली मिर्च अगेन हर में ज़रूरत, और मेयो 1/4 कप. अच्छा, ये अच्छा, एक बात समझा दे वो ये आगे पड़े. अच्छा, ऊपर क्रीम ऑफ, अच्छा टाइटल में क्रीम ऑफ पोटैटो सूप है, बाकी टाइटल के नीचे उसके आता है फ्रूट चाट. चल, तो फ्रूट चाट के अंदर बहुत मुश्किल है भाई, सेब के लिए अमरूद, सेब के लिए अमरूद, बल्कि आप जो भी फ्रूट इस्तेमाल करना चाहें वो आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं. लेकिन आप ऑल पर्पस क्रीम इस्तेमाल करना मत भूलिएगा और जाम शीरी मत इस्तेमाल करना. हमारी फ्रूट चाट में हमारे, मैं जब बनवाता हूँ अपनी, तो उसमें खरबूजा भी, गर्मा भी, उसमें स्ट्रॉबेरीज भी, अगर पपीता हो मीठा पपीता वो भी, और सेब, अमरूद बगैर बीज के, अमरूद, केला, अंगूर, बहुत मजे का बनता है. और फिर बादाम, अखरोट, जुल्म, बादाम, अखरोट. सो कहते हैं फुल फ्लेज्ड प्लेटर जा रहा है हमारा. आई स्वेयर. और ये एक और आ गई, ये अब असल में आया ना, क्रीम ऑफ पोटैटो सूप. क्रीम ऑफ पोटैटो सूप के लिए हम लोग ऑलपर्स का तेल इस्तेमाल, सॉरी डालडा का तेल इस्तेमाल करेंगे, 2 चाय का चम्मच, चिकन 100 ग्राम, नमक और काली मिर्च हर में ज़रूरत, मक्खन 2 से 3 चाय के चम्मच, लहसुन और प्याज 2 लौंग 1 छोटा, मैदा 2 से 3 चम्मच, चिकन स्टॉक 1 कप, दूध 1 कप, ऑलपर्स का दूध है, ऑलपर्स की क्रीम भी है 120 मिलीलीटर, आलू जो है वो 2 से 3 दरमियान है, लहसुन पाउडर 1 चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 1/2 चम्मच, जल्दी जल्दी ना, काली मिर्च 1/2 चाय का चम्मच, हरी धनिया, हरा धनिया, उन्होंने गलत लिखा, हरा धनिया 1 चम्मच, हरी धनिया 1 चम्मच, नमक हस्बे ज़रूरत, चिकन पाउडर 1 चाय का चम्मच, डबल रोटी से हम लोग क्रूटॉन्स बनाएंगे तो 1 ही इस्तेमाल करेंगे, और डालडा का तेल फ्राइंग के लिए. फाइनली डालडा का, दरअसल आपने थोड़ा सा धनिया डाला, नहीं तेल अलग ऊपर भी और नीचे भी, राबिया वो धनिया अलग थोड़ा डाला, इसलिए उसको धनी लिखा, धनी नहीं हरी धनिया, हरी धनी लिख दी, इतना सा डालना है, किस्मत की धनी है, हरी धनी, किस्मत की धनी, हरी धनी, हरी हरी धनी. अच्छा, आज एक नया इन्होंने वो किया है, क्या कहते हैं, ऐलान कि ऑलपर्स का तेल भी है, तो हमारी दुआ है ऑलपर्स आइज है, हमारी दुआ है कि ऑलपर्स तेल भी लेकर आए. नहीं, बल्कि इसको हम यहां पर स्टार्ट भी करते हैं. हम लोग यहां पे डालडा का कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करेंगे. लेट्स ऐड अ लिटिल बिट ऑफ दैट, बहुत ज्यादा नहीं डालेंगे हम लोग, cuz वी आर गोइंग फॉर अ हेल्दियर ऑप्शन, थोड़ा सा डालेंगे और इसको थोड़े से ऑयल में भी बन जाएगा. देयर वी गो, बस इतना सा काफी है टू फ्राई ऑल ऑफ आवर चिकन, ताकि वो बहुत ज्यादा ग्रीसी और ऑयली ना हो. इसमें आपने सिर्फ चिकन सौते करनी है? इसमें हम लोग चिकन सौते करेंगे, बाकी सारी चीजें हमारी, इसका हम लोग बेसिकली सॉस बनाएंगे, जो हमारी ड्रेसिंग होगी वो बनेगा और फिर सबके साथ मिक्स होगा. अच्छा, वो ड्रेसिंग तो कोई भी सौते नहीं होंगी ना, बाकी सब कच्चा जाएगा. जी बिल्कुल, ठीक है. बल्कि अगर आप चाहें तो गाजर को हल्का सा ब्लांच कर सकते हैं, अगर आपको वो इतना क्रंची नहीं पसंद, बट आई लाइक इट क्रंची. ब्लांच को उर्दू में बताइए ना जरा. ब्लांच बेसिकली ये है कि आप बॉइलिंग पानी के अंदर जो है वो 2 मिनट, हार्डली 2 मिनट के लिए जो है वो सारी चीज़ों को अपना डंक करें अंदर, और उसको बस 2 मिनट के अंदर पका के, ताकि वो हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा सॉफ्ट हो, और फिर उसको निकाल के ठंडे पानी में डालें ताकि वो और मजीद पकने से बच जाए. यानी उबला हुआ पानी लें, जब वो बिल्कुल उबल जाए, बबल्स आना शुरू हो जाए, तो आपने 2 मिनट के लिए जो भी सब्जी ब्लांच करनी है वो डाली, फिर आपने उसको निकाल के और ठंडे पानी में डाल ताकि वो मजीद पकना, दूध भी इस्तेमाल करेंगे 100% नेचुरल गुडनेस, और साथ ही साथ चलेंगे हम लोग यहाँ पे पाम ऑलिव की तरफ हाथ धोने, क्योंकि वी हैव अ लॉट ऑफ कुकिंग टू डू और हमने फौरन स्टार्ट भी करना है. सफाई निस्फ ईमान है, और इसका सबसे बड़ी जो एग्जांपल
पड़े हम यहाँ पर अपने किचन में जब हाथ धोकर काम स्टार्ट करते हैं, और हाथ हम सिर्फ धोते हैं पाम ओलिव से, पाम ओलिव जिसके पास 5 वेरिएंट्स हैं और पांचों की पांच जो है वो आपकी स्किन को नरम व मुलायम रखती हैं एंड मॉइस्चराइज भी करती हैं। ऑन द पैक ऑफ 3 यू कैन सेव ₹20। और क्या चाहिए यार, वंडरफुल, जबरदस्त। ठीक है, मुझे एक बात बताएं, ये जो पोटैटो क्रीम ऑफ पोटैटो सूप जो है, ये कितनी देर में बन जाता है? कितनी देर में बनता है ये क्रीम ऑफ पोटैटो सूप जो है? वो बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। उसके अंदर हम लोग अगर आलू पहले से बॉईल करके रख लें तो वो और भी जल्दी बनेगा आपका, इजीली मतलब मुश्किल से मुश्किल आधा घंटा लगेगा। अच्छा, और मैं लोगों को ये बताना चाहता हूँ, लोग समझते हैं कि आलू जो है ना वो बहुत मोटा करता है, फ्राइड आलू जो है उससे वजन बढ़ता है, लेकिन बॉयल्ड पोटैटो या ये दूसरी तरह से पकाया हुआ आलू जो इट्स वेरी हेल्दी, वेरी हेल्दी, वेरी हेल्दी, चाहिए मॉडरेशन के अंदर। हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, एक ब्रेक ले लें क्या? बिल्कुल ब्रेक ले लीजिए, जब तक चिकन सैलेड तैयार हो रहा है। कुछ ही देर में हाजिर होते हैं, क्रीम ऑफ पोटैटो सूप, पोटैटो सूप बन रहा है, थोड़ी देर में हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए, देखते रहिए रमजान पाकिस्तान। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। कहते हैं रमज़ान पाकिस्तान की लाइव ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं, जो कि आपकी पसंदीदा ट्रांसमिशन है। राबिया, मुझे एक चीज़ तो बताएं, बताएं कि दीन इस्लाम की जो नॉलेज है, इसमें जब एक दफ़ा आप शुरू कर देते हैं ना सीखना, तो आपका इतना इंटरेस्ट डेवलप होता है। क्योंकि मैं अपना, मैंने जो मास्टर्स किया अपने बैचलर्स तक, मैंने इस्लामिक हिस्ट्री वॉज माई सब्जेक्ट, इंग्लिश लिटरेचर में आगे फर्दर स्टडी की, बट इस्लामिक हिस्ट्री वॉज ऑलवेज माई सब्जेक्ट। और अब यकीन करें, इंटरनेशनल हिस्ट्री। अच्छा, अब इस्लामिक हिस्ट्री को पढ़ने के बाद, एक तो हमें जो घरों में सिखाया जाता है नमाज, कुरान, वो एक पूरा सिलसिला जो दीन इस्लाम का, वो तो बड़ी एक अल्लाह की मेहरबानी होती है अगर आप ऐसे घराने में हो, लेकिन जो पढ़ने से, खुद सीखने से जो डेवलप होता ना एक इंटरेस्ट, उसका कोई जवाब नहीं। अच्छा, मेरा इंटरेस्ट तो और ज्यादा हो गया, मैंने रिसेंटली जुनैरा अंबर साहिबा से दरखास्त की है कि मुझे ऑनलाइन क्लासेस देंगी, ताकि थोड़ी और वो फ्लरिश हो जाता है ना आपकी नॉलेज। तो वैसे हम जो सीखते हैं, आप यकीनन बहुत सारी चीजें, अलकाबात और बहुत सारे जो अल्फाज यूज होते हैं, उलमाए किराम से सुनकर सीखे होंगे, किराम से बिल्कुल, या पढ़ के, या ये किताबें, कुछ तो माशाल्लाह माशाल्लाह जो हमारे मेहमानाने ग्रामी आते हैं उनके जो अंदाजे गुफ्तगू वो ऐसा होता है, आपको जुमले याद रह जाते हैं। और मैं अल्लाह से बहुत दुआ करती हूँ कि अल्लाह मुझे इतनी ताकत दे या मेरी बात करने में वो सलाहियत हो कि मेरी बात लोगों को याद रह जाए। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है ना, बिल्कुल सही। वरना लोग देखेंगे, कहेंगे हाँ ये भी है, बस गुजर जाएंगे। और आपको रमजान ट्रांसमिशन करते हुए कितने साल हो गए? आई स्टार्टेड माय रमजान ट्रांसमिशन, पहली मैंने की थी आई गेस मेरी बेटी अब 5.5 साल की हो गई, तो छह साल पहले हो गए, माशाल्लाह। चलें जी, ये सिलसिला बड़ी सादत का है कि इतनी खूबसूरत तारिक भाई जो है वो पहली ट्रांसमिशन से साथ हैं, इस्माइल भाई भी पहली ट्रांसमिशन से साथ हैं जी, और पहली हमने की थी समी खान के साथ। इस्लामिक नॉलेज की बात हो रही है तो कॉम्पिटिशन है, क्विज का कॉम्पिटिशन है, और हमारे जो 4 पार्टिसिपेंट्स हैं, यानी 2 टीम्स जो हैं हमारे सामने मौजूद हैं। दीन और दुनिया हमारे सेगमेंट का नाम है, क्विज के सेगमेंट का, और टीम ए और टीम बी, मैं चाहूंगा कि आप खुद से अपना तारुफ करवाइए। जी, टीम ए, अहमद रजा फ्रॉम जियाउद्दीन यूनिवर्सिटी। जी, टीम रिजवान खटक फ्रॉम जियाउद्दीन यूनिवर्सिटी। जी, टीम बी मोहम्मद यूसुफ उस्मानी फ्रॉम लांडी कराची। अब्दुल मनाफ खेरा फ्रॉम इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर। ठीक है, तैयारी कैसी है भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी तैयारी की हुई है। राबिया अनम फ्रॉम पीटीवी कराची।
Ehsan Khan from PTV Karachi. Ehsan Khan from British Asian actor from here and there. From everywhere. From everywhere. अच्छा, आपको पता है हमारे जो पहला राउंड है उसमें चार चार सवाल किए जाएंगे, वन बाय वन हम एक एक सवाल करेंगे ऐसे लाइक बिफोर, और चार चार सवाल होंगे एक एक टीम से. आपके पास मुख्तसर सा टाइम होगा जिसमें आप जवाब देंगे, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए सोच समझ कर जवाब दीजिएगा. उसके बाद जो अगला राउंड है वो क्या है? रैपिड फायर राउंड. रैपिड फायर में आपके पास एक सर्टन टाइम है, आपको बजर बजाना है, जवाब देना है. अगर उसमें आप गलत जवाब देंगे या बिला वजह बजर दबा देंगे तो नेचुरली आपकी माइनस मार्किंग होगी, -10. ठीक है? अच्छा, और सवाल पूरा सुनने के बाद बेशक बजर ना बजाएं, लेकिन सवाल इतना हो जाए कि वो आपको समझ थोड़ा बहुत आ जाए कि किस बारे में बात करने जा रहे हैं. ठीक है, ये ना हो कि हम कहें ऐसन खान और आप बजर बजा दें. अब हम कुछ भी पूछ सकते हैं कि ऐसन खान की उम्र क्या है, मुझसे कितने साल बड़े हैं. अल्हम्दुलिल्लाह 30-35 साल. आप क्या 4 साल की हैं? चलो शुगर इसने उम्र बता दी. अच्छा, वही तो हिसाब लोगों को पता नहीं, मेरी उम्र तो गूगल पे हर जगह. अच्छा जनाब, क्विज शुरू करते हैं हमारा. ये मैं जो हमारी ऑडियंस देख रही होती है, मैं चाहता हूँ कि वो भी साथ शामिल हो जाएं. और राबिया, अभी 10 रोजे गुजर चुके हैं और हमने अभी तक कोई ऐसा सिलसिला शुरू नहीं किया कि मैं लोगों से सवाल करूं, लोग हमें जवाब देंगे. तो मैं यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि जो हमारे लोग हैं, जितना भी हमें देख रहे हैं, नॉट दिस ऑडियंस, द ऑडियंस ऑन टेलीविजन जो हमें लाइव देख रही है, उनके लिए मैं दमास का एक पेंडेंट रखूंगा. और दमास का जो अल्लाह का पेंडेंट है वो उनको तब दिया जाएगा जब वो सही जवाब देंगे. इसका भी सिलसिला हम शुरू करेंगे, कुछ और गिफ्ट हैंपर्स भी रखेंगे आप लोगों के लिए. तो जनाब यहाँ पे जो दो टीम्स हैं उनके साथ शुरू करते हैं हमारा क्विज कॉम्पिटिशन. टीम ए, पहला सवाल आपसे होगा रिजवान और अहमद रजा. आपसे पहला सवाल यह है, नजीउल्लाह किस पैगंबर का लकब है? हजरत नूह अलैहिस्सलाम. जवाब दुरुस्त है, बिल्कुल सही. टीम बी, आज के सेगमेंट का पहला सवाल, अशरा मुबशरा में कितने सहाबाए कराम शामिल हैं? 10. जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, बहुत आसान सवाल. टीमें, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम में कुल कितने हरूफ हैं? हरूफ कितने हैं कुल? 25, 17, 19, 27. 17. आपने कहा 17, आपका जवाब बिल्कुल गलत. आप करीब थे, 19 हरूफ हैं. बिस्मिल्लाह अर्रहमान रहीम. वासिल भाई, वासिल भाई हमारे साथ हैं, 19 हरूफ हैं. बिल्कुल ऐसा है, 19 हरूफ हैं. आप करीब थे. क्या बात है, जबरदस्त. जनाब, बादशाही मस्जिद किस मुगल शहंशाह के अहद में तामीर की गई? औरंगजेब आलमगीर. बिल्कुल दुरुस्त जवाब, औरंगजेब आलमगीर. अच्छा जनाब, गौर से सुनेगा टीम ए, इल्मुल आदाद की रूह से, ये जो न्यूमरोलॉजी जिसको हम कहते हैं उसकी रूह से, हजरत अली यानी अली के नाम के कितने अदद बनते हैं? आई विल गिव यू द ऑप्शन, 92, 110, 114 या 40. बड़ी इंपॉर्टेंस है इसकी. 92, 114, 110 या 40. अली की न्यूमरोलॉजी में नंबर्स बताइए कितने हैं. टाइम हमारे पास बहुत कम है मेरे भाई. 5, 4, 3. हमसे पूछा है. 92. हमसे आपने ऑडियंस, आप उधर थे. टीम है 92 तो बनता है किसका? इसमें मोहम्मद का 92. अच्छा आप देखिए, 92 इसमें मोहम्मद का बनता है और हमारा जो पाकिस्तान का जो नंबर है जो स्टार्ट होता है 92 से डायलिंग कोड. और आपको इसके पीछे स्टोरी पता है, हमारे पास 91 आया था जब हम सेपरेट हुए. 91 हमारा था और 92 हिंदुस्तान का था, लेकिन समहाउ कुछ ऐसा हुआ नेचुरली कि हमारे पास 92 आ गया और उधर 91 चला गया. ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं एज यूजुअल. टीम बी, कुरान मजीद में कितनी सूरतों का आगाज हरूफ मुकत्तियात से होता है? 11, 29, 40 या फिर 7. हुरूफ मुकत्तियात से कुरान मजीद में कितनी हुरूफ मुकत्तियात जो है वो 11 जी. हुरूफ मुकत्तियात से कितनी
सूरतों का आगाज होता है 11, 29, 40, 7 आपने कहा 11 आपका जवाब बिल्कुल गलत है 29 है पता था लेकिन मैंने बताया नहीं थोड़ी कंफ्यूजन होगी क्या हुआ आप लोगों को मालूम था बस वो थोड़े लोहे कुरानी भी कहते हैं अक्सर लोग लिख के घर में अलिफ लाम मीम हा मीम एन सीन काफ काहा या एन स्वाद और इस तरह की सूरह यासीन का जो नाम है यासीन और बहुत से और ये मिला जुला के लफ्ज बनते हैं जो अक्सर हम लोग देखते हैं कि घरों में बरकत के लिए लिखे भी जाते हैं किसी दिन हम लिखेंगे वासिल भाई ठीक है जी जनाब अगला सवाल वो ये है कुरान मजीद कि मक्की सूरतों की तादाद बताइए वेरी इजी 86, 28, 77, 90 86 आपने कहा 86 आपका जवाब बिल्कुल सही ऐसे तो नहीं ना बेहतरीन एक्टर हैं पाकिस्तान के आती तो आपको बेहतरीन एक्टिंग है अच्छा जी टीम बी मज़ाहिया शाहकार आबे गुम किसकी तसनीफ है शफीकुर रहमान इब्ने इंशा मुश्ताक अहमद यूसुफी या कर्नल मोहम्मद खान आबे गुम बहुत पॉपुलर मुश्ताक अहमद यूसुफी जवाब सोच कर दिया है फिर तो कंफ्यूजन नहीं है पक्की बात जवाब बिल्कुल दुरुस्त है वेल डन ठीक है जी अब हम चार चार हो गए सवाल और टीम ए और टीम बी का जो पहला राउंड है वो यहाँ पे खत्म होता है और टीम ए के 20 और टीम बी के 30 तालियां बजाइए टीम बी के लिए लेकिन एक गलत जवाब और मुकाबला हो जाएगा बराबर सो टीम ए ऑल द बेस्ट टीम बी ऑल द बेस्ट गलत जवाब ना देना सोचकर बजर बजाना अगर आधे सवाल पे बजर बजाया हम खामोश हो जाएंगे अगर 70% सवाल मुकम्मल हो गया तो हम सवाल को मुकम्मल करेंगे 20-30% पे बजर ना बजाना वो गलत बात है अच्छा जी पहला सवाल शुरू करते हैं क्विकली होगा ये क्विकली मैं शहर का नाम आपको बताना है बजर चेक कीजिए प्लीज टीम बी टीम ए ओके जी ऑडियंस ध्यान रखिएगा कि पहले बजर किसने दबाया है अच्छा जी मैं आपको शहर का नाम आपको बताना है और मैं नाम बताऊंगा इस मस्जिद का और आपने बताना है वो किस शहर में है तो मैं सिर्फ अब नाम लूंगा शहर आपने बताना है मैं बात कर रहा हूँ मस्जिद महाबत टीमें महाबत टीमें मस्जिद मोहब्बत खान कहाँ पर है पेशावर में पेशावर में बिल्कुल सही जवाब है जोरदार जनाब आपने नाम बताना है उस मुस्लिम साइंस दान का जिसे कहा जाता है फादर ऑफ मेडिसिन टीम ए हिपोक्रेट्स मुस्लिम साइंटिस्ट अच्छा गलत हो गया हिपोक्रेट्स बुकरात बिल्कुल गलत हो गया तुम्हारा आपने नाम भी गलत लिया हिपोक्रेट तो कोई नाम नहीं अल्लाह ना करे कोई हिपोक्रेट हो और मुसलमान साइंसदान तो बिल्कुल भी हिपोक्रेट नहीं थे आप टीटी में आप बोल दीजिए क्या बोल रहे वाली सीना हां लेकिन अब -10 होंगे बेटा आपके क्योंकि आपने गलत किया अच्छा तुमने भी गलत जवाब दिया जी टीम बी ने भी गलत जवाब दिया आप पहले -10 करेंगे हम नहीं क्योंकि बजर उन्होंने बजाया था पहले लेकिन जवाब दोनों ने गलत दिया हां जवाब लेकिन आप आपके ऊपर है मैं तो सोचता हूं 5-5 माइनस करते हैं दोनों का कि जब इतनी जल्दी में आप उजलत में आप जवाब भी गलत दे रहे हैं तो 5-5 माइनस नहीं भाई 5-5 माइनस करें दोनों आप बन गए राबी सेंटर वाले बाजी ना तुम्हारा ना मेरा इसको 2500 में ले लो बाजी वैसे तो जिन्होंने बजर दबाया पहले उनको माइनस करेंगे दूसरे के नहीं कर रहे लेकिन आइंदा करेंगे बेटा आइंदा करेंगे जी पूछे ठीक है जी खौफनाक होस्ट बिस्मिल्लाह जी हिजरत मदीना के मौका पर कुबा में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ कयाम पजीर हुए यानी किसके घर में कयाम पजीर हुए कुबा में हिजरत मदीना के मौके पर मदीना का तो सबको याद है मदीना का सबको याद है जब मदीना पहुंच गए किसके घर पहुंच गए कि नहीं कुबा में वहां किसने मेहमान नवाजी की सबको याद है सबको मालूम है वो हजरत अबू अय्यूब अंसारी की बात नहीं करे टीम ए अब टीम बी आप दोनों उन्होंने बजाया है आपका अभी देखे ना यार वो भी बजा रहे हैं तो -5 तो दोनों के होंगे जो पहले बजा रहे हैं ना उनकी बजेगी जी जी टीम ए जिसके बाग में भी आराम फरमाया था आपने नाम बोली
पहले ये बता दें हम ना। अच्छा आप नाम बोलिए। एड़े तुसी क्यूट कि हम आपको हेल्प करें। हजरत उतबा बिन रबी। एक और चांस है आपके पास, नाम लीजिए एक और। क्यों आए भाई? नहीं दो जवान थे। कुलसूम बिन हदम उनका नाम है। आपके माइनस टेन हो गए। चांस है आपके पास? मैंने कहा शायद बेचारों के मुझे तो चांस नहीं मिलता। नहीं इतने माइनस हो रहे कि बेचारे जीरो पे बना पहुंच जाए ना। आप टेन रह गए उनके। जीरो से और आगे बढ़ेंगे भाई, कोई मसला नहीं है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन। जिन बर्गजीदा अशखास ने हालत ईमान में रसूल अल्लाह के किसी सहाबी की जियारत की हो उन्हें क्या कहते हैं? किसने बजाया पहले? ए ने। दोबारा सवाल पढ़ दीजिए। जिन बरगजीदा अशखास ने हालत ईमान में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी सहाबी रज़ी अल्लाह ताला की ज़ियारत की हो उन्हें क्या कहते हैं? ताबईन कहते हैं। टीम ए ने जवाब दिया। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, बिल्कुल सही। अगला सवाल, क्विक जवाब चाहिए मुझे इसका, क्योंकि बहुत आसान है और मुझे क्यों लग रहा है टीम बी दबाएगी बजर। सुनिएगा, कलमा तैयबा में टोटल कितने नुक्ते हैं? बी। एक भी नहीं। जवाब दुरुस्त है, बिल्कुल सही। हिल गया ना रोस्ट्रम। मुझे लगा ना टीम बी जवाब देगी। शाबाश, ठीक है। अगला सवाल जनाब, कुरान करीम की सबसे सबसे तवील आयत कौन सी है? आयत नंबर 282, आयत मुदाइना भी कहते हैं उसे। डिटेल के साथ जवाब दिया। अच्छा, टीम ए कह रही बजर मैंने पहले दबाया। किसने दबाया था? टीम बी ने फिर? हमने ए ने दबाया। बी ने दबाया पहले? नहीं। हाँ ऑडियंस ऊंचा बोल, सारे ए बोल रहे हैं। हमने ए मत करो इधर। ए क्या होता है यार? ए ने दबाया। अच्छा हमारे हमारे पैनल से पूछ रहे हैं टीम बी। पैनल कह रहे टीम बी, वो सामने फ्रंट से देख रहे हैं इसलिए उन्होंने बोला। पैनल की सुननी है, कितने जाना जो पैनल कहेगा वो सही है। सही बात है जी। दो साल पहले हम पैनल की नहीं सुनते थे, लेकिन अब हम पैनल की सुनते हैं क्योंकि पहले टीम जो थी एहसन, टीम राबिया। हाँ, शुक्र है अल्लाह। बहुत स्ट्रेस था भाई। मैं तो क्विज वाले थे या बदू तो या या अल्लाह। और मैं इस टाइम इस बार में मूड में नहीं था कि इतना स्ट्रेस नहीं देना भाई रोज। हमें नहीं चाहिए भाई। अच्छा जी, हालांकि ये चाह रहे थे ऐसा हो, ये टीम चाह रही थी ऐसा, लेकिन हमने सोचा हम नहीं करेंगे। अच्छा जनाब, अगला सवाल बहुत आसान, गौर से सुनिएगा। सूरह बकरा में कुल कितने, सूरह बकरा में कुल कितने रकू हैं? 17। इन्होंने कहा 17। फाइनल लॉक कर दे 17। आपका जवाब बिल्कुल गलत। अल्लाह, कितनी कॉन्फिडेंस उसने वैसे जवाब दिया। उनका जवाब बिल्कुल सही था, आपके दोस्त पार्टनर का 40। बेटा अगर तुम जीत गए ना तो सारे गिफ्ट उसके घर जाएंगे, इसके इनके इनके। अच्छा जी, बहरहाल तुम जीत ही रहे हो, कोई बात नहीं। माइनस अगला सवाल और से सुनिए, अभी तक आगे जा रहे हो। फिकही मसाइल की मशहूर किताब फतवाए आलमगीरी का दूसरा नाम क्या है? फिकही मसाइल की मशहूर किताब है फतवाए आलमगीरी, उसका दूसरा नाम क्या है? ये औरंगजेब आलमगीर के जमाने में मुरतब हुई थी और उसी से मंसूब होकर ये मशहूर भी हुई। बहुत मशहूर किताब है। नहीं आता, ठीक है। फतवाए आलमगीरी, इसका दूसरा नाम क्या है? फतावे हिंदिया। हिंदिया भी कहते हैं इसको, फतावे आलमगीरी, फतावे हिंदिया। जनाब कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं, कोई पॉजिटिव मार्किंग। ठीक है जी, अगला सवाल गौर से सुनिएगा, सवाल आसान है। तवज्जो इधर, तवज्जो इधर मेरी तरफ, कैमरा ऑडियंस तवज्जो। बहुत इजी, लाल शहबाज कलंदर बहुत मशहूर हैं आजकल, वहाँ पे लोग बहुत आजकल जा भी रहे हैं, वहाँ पे उनका उर्स का सिलसिला भी चल रहा है। ये बताइए कि हज़रत लाल शहबाज कलंदर, आजकल उर्स नहीं है लेकिन लोग बहुत जा रहे हैं, लोग आ जा रहे हैं हाल ही दिनों में जी, कलंदर का असल नाम बताइए टीम ए। हज़रत उस्मान मरवंदी रहमतुल्लाह। जवाब बिल्कुल सही, हज़रत उस्मान मरवंदी रहमतुल्लाह अलैह। खत्म हो गया भाई सवाल। नहीं जी, अगला सवाल है मेरे पास, एक सवाल और मेरे कोल नहीं है। ये बताइए, रसूल खुदा मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चांद को दो टुकड़े करने वाले मौजे का नाम क्या? शक्ल कमर कहते हैं उसको, शक्ल कमर, यही नाम है फाइनल? जी जी यही नाम है, कमर चांद को शक यानी। ऑडियंस सही कह रही है। ऑडियंस को क्या हुआ आज? क्या हुआ ऑडियंस? ही तो इतना आसान है, ये सही कह रहे हैं या नहीं? नहीं,
सही कह रहे हैं बिल्कुल। तालियां बजाइए इनके लिए। वेल डन। और आप ऑडियंस के लिए तालियां बजाएं चारों, ये चारों और बजाएं ये। अच्छा जनाब अब आएगा रिजल्ट। एक सवाल मैं चाह रहा हूँ हम और ऐड कर लें। क्यों टाई हो बस ऐसे? मेरा दिल कर रहा है एक सवाल और ऐड करने का। एक सवाल और ऐड करते हैं। नहीं नहीं ये वाला नहीं, ये नहीं, मैं जरा और मुश्किल सा सवाल। दोनों के 40-40 हो गए हैं यार, ये है मरहला। ये कर रही हूँ ठीक है, इजी एंड क्विक। बहुत आसान है रावे, तो थोड़ा मुश्किल सवाल करना था। वेरी क्विक। नहीं नहीं अच्छा इसको ऐसे बना के पूछें कि इनको जवाब पहले ना पता लगे। ओके। वो कौन सी सूरत है, वो कौन सी सूरत है कुरान करीम की, टाई ब्रेकर क्वेश्चन है ये, कौन सी सूरत है कुरान करीम की जिसमें पहला सजदा तिलावत है? टीम बी। नवा पारा सूरह आराफ। नवा पारा सूरह आराफ पहली सजदा तिलावत पहला उसमें है। आपने ये जवाब दिया, आप क्या कहेंगे? सूरह आराफ ही है। आपका भी यही जवाब है? जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और टीम बी ने एडेड 10 मार्क्स ले लिए। क्या बात है, एक और कर लें यार। एक सवाल और शाह जी, एक सवाल और, एक सवाल और घर ले जाए तारे, एक सवाल और। नहीं नहीं नहीं, मेरे ख्याल में टीम ए ऐसन के घर जाएगी, ऐसन आराम से इनसे सारे सवाल पूछेंगे, अपने दिल को ठंडा करेंगे। वो टीम ए बेचारे रोने वाले हो गए ना, इसलिए बोल रहा हूँ। ठीक है, खुश है, तालियां बजाइए उनके लिए। एक और सवाल। ये जो लड़का है वो भावलपुर से है और मेरा भाई और मेहमान है, तो हम इसको जीत देते हैं, कोई मसला नहीं। अड्डे तुझे शौक है ना बनो, और ने ले ली ये जीत। नहीं हमने 282 वाला पहले बजाया था, ऑडियंस ने कहा था। वैसे एक बात है, वैसे एक बात है, जो सेकंड रैपिड जो रैपिड फायर राउंड था, इन्होंने बहुत अच्छा प्ले किया था, बहुत अच्छा, वेरी नाइस, क्या करें, वेरी गुड। लेकिन नहीं, यार ये तो मैं एक्वेरियम ले जाओ। टीम बी इज द विनर, टीम बी के लिए तालियां बजाइए। विनर के लिए एसपीजी जामेश्वरी फोटाइल और टिफल की जानिब से गिफ्ट हैंपर्स हैं, और रनर अप के लिए भी पाम ऑलिव की तरफ से और मेहरान की तरफ से गिफ्ट हैंपर्स हैं। बहुत शुक्रिया जनाब, आप दोनों को बहुत मुबारक हो, बहुत वेरी वेल प्लेड। टीम भी आप है, ये है जी, क्या बात है, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, क्या बात है, एडिकुट के झपियां पा रहे हैं। ठीक है जनाब, यहाँ पे हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिए और देखते रहिए आपकी अपनी ट्रांसमिशन रमजान पाकिस्तान। Thank you.
माशाल्लाह बहुत खूब, बहुत शुक्रिया यशफीद और आपकी टीम का बहुत शुक्रिया। जनाब हमारा सिलसिला छोटी सी नेकी का जो चलता है, कहने को वो छोटी सी नेकी होती है लेकिन यकीनन एक बहुत बड़ी नेकी है। और आज जिस हस्ती का जिक्र है, हज़रत खदीजतुल कुबरा का जिक्र जब हम करते हैं तो हम सब जानते हैं कि दीन इस्लाम के लिए उन्होंने अपनी सारी दौलत सब कुछ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में रख दी। और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी मुफलिस को, नादार को, गरीब यतीम मस्कीन को देखते थे तो तबीयत में इस्तराब पैदा होता था, तकलीफ होती थी बहुत ज़्यादा, और हमेशा सबकी मदद की। तो आइए हम लोग भी आज ये अहद करते हैं और कोशिश करते हैं कि जितना हो सके अपने तयन लोगों की मदद करें। हमारे यहाँ पर जो बुज़ुर्ग मौजूद हैं, 70 साल से ज़्यादा इनकी उम्र है, इनसे बात भी करेंगे, गुफ्तगू करेंगे कि इनको क्या मसला दरपेश है। लेकिन मैं ये चाहूँगा कि उससे पहले आप लोग एक पैकेज, एक वीडियो देखिए ताकि हम इनके हालात जान सकें। दिखाइए जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताजा अली खान है, मेरी उम्र तकरीबन 70 साल है और 2.5 साल से मैं दिल्ली से आ रहा हूँ। मैं लियारी 35 में रहता हूँ, वहाँ किराए पे आना जाना बहुत महंगा पड़ता है, मैं तकरीबन 2500 रुपये तकरीबन आने जाने खर्चा होता गया। मैं तकरीबन 6-7 महीने से मेरी आँखें जो यहाँ ख़राब हो गई हैं, जिससे बहुत कम दिखाई देता है। किराए का मकान है, अल्लाह ताला गुजारा करवा रहा है भाई, और ये किराया किस तरीके से आ रहा है ये मैं जानता हूँ, मैं अल्लाह जानता है। ताहिर अली साहब यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं, बुज़ुर्ग हैं, ज़ाहिर है हमारे बहुत इज़्ज़त के काबिल हैं और यहाँ मौजूद हैं, और जिस मुश्किल में हैं वो इस वक्त वो आपके सामने है। उन्हें सुनने में भी मुश्किल दरपेश होती है क्योंकि उन्हें डायबिटीज़ हो गई, इसकी वजह से देखने में भी मुश्किल है। एहसन उनके साथ ही मौजूद हैं और कोशिश करेंगे एहसन कि उनसे कुछ बात। जी मेरे भाई, अस्सलाम वालेकुम। मुझे सबसे पहले तो ये बताइए कि आप ने सारी ज़िंदगी क्या कारोबार किया है, ज़रिया मौश क्या था आपका? ज़रिया मौश सिर्फ और सिर्फ जॉब किया मैंने प्राइवेट कंपनी के अंदर, और कुछ भी नहीं किया भाई। अच्छा, और मुझे इतना प्लीज़ बता दीजिएगा, ये करीब कीजिएगा अंकल, ये थोड़ा करीब रखिएगा अपने। हाँ। आपको कितने अरसे से ये मर्ज़ लाहक है किडनीज़ का? ये मर्ज़ मुझे जब मेरी तबीयत अचानक ख़राब हुई, मैं बेहोश हुआ जी, जब मैं मामजी में गया तो पता चला कि मेरी किडनी जो है तकरीबन 70% डैमेज हो चुके हैं। अल्लाह अच्छा। तो फिर उन्होंने क्या बताया आपको? उन्होंने कहा था आपका ऑपरेशन भी नहीं सकता, सिर्फ और सिर्फ डायलिसिस ही होगा। फिर डायलिसिस पे चले गए आप? डायलिसिस चले गए तकरीबन 2.5 साल से ज्यादा हो गए। 2.5 साल से हो गए। कितने दिन बाद होता है आपको डायलिसिस? हफ्ते में 2 मरतबा या 3 मरतबा? अब 3 मरतबा से कुछ हालात बेहतरी आई है मेरे। तो मेरे बुजुर्गवार आप ये बताइए कि आपकी आंखों में क्या हुआ है? आंखें में आंख के जो बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं उनको दिखाया, कह रहे हैं कि ये आपकी जो शुगर था, शुगर ने अटैक किया जिससे आपकी आंखें खराब हो गई हैं। अच्छा, तो आपने शुगर के पेशेंट की आई साइड चेकअप करवाना पड़ता है। आपने क्या आंखें किसी और को दिखाई? जैसे हमारा LRBT एक बहुत बड़ा इदारा है, आपने उनको दिखाई आंखें? उन्होंने क्या बोला? एक आंख तो उन्होंने बना दी हमारी, ठीक है, और दूसरे का नंबर ही नहीं अच्छा, आया मेरा। राबे आप ये देखिए कि माशाल्लाह बात करने में और देखने में इतने खानदानी जैसे लोग होते हैं, और मैं सोचता हूँ कि इन लोगों के लिए कितना मुश्किल है यहाँ टेलीविजन पे आकर के लोगों से रिक्वेस्ट करना। आप लोगों से खुद कुछ कहेंगे, आप कहना चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं, लोग क्या करें आपके लिए? मैं ये कहना चाहता हूँ हमारी तरह अल्लाह वाले भरपूर गरीब लोगों की मदद करो तो उसका अजर आखिर में मिलेगा आपको, वो दुनिया में तो कुछ भी नहीं है, सब उल्टी ढेर है।
बिल्कुल सही है, सब मिट्टी का ढेर है। इंशाल्लाह लोग आपकी मदद करेंगे। मैं चाहता हूँ इनका नंबर, राबिया प्लीज आप भी बोल दीजिए स्क्रीन पर। और मैं अब यही कहूंगी, ये सफेद पोश लोग हैं जी, कि वो लोग हैं जिनकी इज्जत नफ्स, उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट उनके लिए सब कुछ होती है, उनकी खुददारी उनके लिए सब कुछ होती है। अल्लाह ताला हम में से किसी के ऊपर ऐसा वक्त ना लेकर आए, किसी दुश्मन के लिए भी दुआ नहीं करनी चाहिए कि उसको सेहत के ऐसे मसाइल जी जी वक्त नहीं। अंकल जी आप हमारे अंकल, हमारे बड़े, हमारे बुजुर्ग हैं, आप ऐसा मत सोचें। ये जो जितने भी लोग आपको सुन और देख रहे हैं, ये आप समझे कि आपकी फैमिली है, ये आपका खानदान है। लोग आपको देखते हैं, आपको बहुत प्यार से कोई मदद करेगा आपकी। जो लोग देख रहे हैं जी, फिर अल्लाह के जमीन में मेरी मदद की जाए ताकि मेरा इलाज मुकम्मल हो सके। अब 1400-1500 रुपये एक ट्रिप में आने जाने के, जो मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। मेरा बेटा है एक प्राइवेट सैलानी वर्फर में काम करता है, और उसको एक माकूल तनख्वाह मिलती है भाई जी, जिससे घर का गुजारा चलता है। वो भी मुश्किल से, मुश्किल से, ठीक, मुश्किल से चलता है। और उसके दो बच्चे हैं, स्कूल में पढ़ते हैं। अब यही मेरे भाई, अल्लाह ताला अपना बहुत करम करे। आप बहुत लोगों के बोलते हुए शर्म आ रही है। नहीं, आप ऐसा मत सोचें। ये आप समझे कि आप अपने बच्चे सामने आपके बैठे हैं, आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं? ये अपने लोग बैठे हैं आपके सामने, इसी ने मुझे हौसला दिया हुआ। नहीं, आप बिल्कुल ऐसा मत सोचें कि कोई खुदा ना खास्ता आपको समझ रहा है, कोई फकीर समझ, ऐसा हरगिज नहीं है। आप हमारे बुजुर्ग हैं, और आपको पता है बुजुर्गों की इज्जत, बुजुर्गों का एहतराम तो दीन इस्लाम में कितना ज्यादा हमें बताया गया है। बर्बाद हो जाए, कितनी बड़ी बात बताएं कि ये तो वाज़ह अल्फाज़ में कहा गया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि अल्लाह जब आपसे खुश होता है तो आपको इस तरह के इम्तिहान में डालता है, आपकी तबीयत की इम्तिहान में। आप लोग साहिब हैसियत लोग हो, और मैं कुछ क्या बोलूँगा भाई। जी जी इंशाल्लाह, मैं आपका नंबर जो है ना, आप हमारे अपने हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, और जितनी ऑडियंस यहाँ पे देख रही है, जितने लोग टेलीविजन देख रहे हैं, उनसे मैं बार बार रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सिर्फ इतना सोचिए नाज़रीन, मैं सिर्फ ये जानता हूँ कि इज्जत नफ्स इंसान की मजरूनी होनी चाहिए, कि बड़ा मुश्किल है इनके लिए यहाँ पे आके ये बात करना, और हमारे लिए भी कि किस तरह से इनको यहाँ पे लेकर के आए। हम खुद जो हमारा बन पाएगा हम करेंगे, लेकिन एक ऑडियंस के सामने, क्योंकि ये आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा मौका है नेकी का। आप लोग नेकी कमाइए, माह रमजान का बाबरकत महीना है ये, इसमें जितना हो सके इनकी मदद कीजिए ताकि इनके लिए डायलिसिस में आसानी पैदा हो, घर में अखराजात पूरे नहीं होते, खाना पीना ओढ़ना पहनना बिल है, और बहुत कुछ है। इंसान का दिल करता है कुछ फालतू लेने का, और ये रोज इस तरह की कोई फैमिली आती है। नंबर प्लीज स्क्रीन पे मैं चाहूंगा आप दोबारा चला दीजिए। मेरा बेटा जी, है जी जी, माइक में बोलिएगा, माइक करीब कीजिएगा जी। मेरा बेटा जो है यासी है जी जी, मेरी बेगम है, नसरी जान है, मेरी बहू है जी, कमलनाथ जी। आप नंबर इनसे ले रहे, मुझे तो भाई याद नहीं है। नहीं, आपका नंबर ऑन एयर चल रहा है, आप फिक्र नहीं करें, आपका नंबर स्क्रीन पे आ रहा है। पाकिस्तान के लोग और जितने पाकिस्तानी पूरी दुनिया में आपको देख रहे हैं, वो राबता करेंगे इंशाल्लाह आपके बच्चे से भी। जो नंबर दिया गया है टीवी स्क्रीन पर है, ये हमारे बहुत प्यारे, हमारे बुजुर्ग इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम दूसरे अच्छा, अशरे में दाखिल हो रहे हैं। मग़फ़िरत का ये अशरा है, मग़फ़िरत पाने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप अल्लाह के बंदों पर रहम करें, अल्लाह के बंदों का साथ दें। अगर आप क्या बोला, खुदा की कसम सच है, सच के अलावा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल। अच्छा यहाँ पे हमारा वो, मेरे पास एक दमास का पेंडेंट होता है, वो प्लीज देखिए यहाँ है मौजूद, वो मुझे दे दीजिए यहाँ पे हमारे, अगर कोई भी हेल्पर्स प्लीज इधर आके मुझे पेंडेंट देते हैं। उसके अलावा हम जो भी बन पाया आपका, जो कुछ हमसे हो सका एज अ टीम, वो बिल्कुल जरूर करेंगे। लेकिन मैं लोगों से बिल्कुल बार बार रिक्वेस्ट करूंगा, नॉट ओनली इन पाकिस्तान, बहुत शुक्रिया, बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी बहुत से लोग देखते हैं जी, बहुत से लोग अंकल देखते हैं ना टीवी, तो हर जगह आपको मालूम है ना, पीटीवी बहुत दुनिया में देखा जाता है, पाकिस्तान में नंबर वन है जी, पाकिस्तान में नंबर वन है जी जी, पीटीवी। आप ताहिर साहब से पूछे पीटीवी पर कौन सा इनको ड्रामा या शो पसंद था? आपको कोई प्रोग्राम याद है पीटीवी का, देखते थे आप? खास करके वो प्रोग्राम तारिक अजीज का नीलाम घर, नीलाम घर देखते थे तारिक साहब का, नीलाम घर। ठीक है मेरे भाई, अल्लाह ताला आपको खुश रखे और आपकी मुश्किल आसान करे। ये दमास एक ब्रांड है जी हमारा यहाँ पे, वो सोने की चीजें बनाता है। अच्छा। उन्होंने आपके लिए गिफ्ट भेजा, ये गिफ्ट आप रख लीजिए। आपकी मेहरबानी जी। नहीं, मेहरबानी ऐसी कोई नहीं, और इंशाल्लाह नंबर प्लीज मैं चाहूंगा दोबारा चलाते हैं। हम ब्रेक पे जाएंगे अंकल,
अल्लाह ताला आपकी मुश्किल आसान करे और इंशाल्लाह बहुत से लोग आगे आएंगे, आपकी मदद करेंगे। आप ये समझिए कि किसी बुजुर्ग की मदद करना रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। बार बार उन्होंने कहा कि यतीमों की, मसाकीन की, गरीबों की, नादारों की मदद कीजिए और अपने बुजुर्गों की इज्जत कीजिए, उनकी मदद कीजिए। और ख़ास तौर पर जब कोई बेयारो मददगार हो, कोई आके फरियाद कर रहा हो, कोई कुछ मांग रहा हो कि उनका जरिया माश नहीं है, कोई सेविंग्स नहीं है, कोई पेंशन नहीं है, कुछ काम नहीं कर सकते, तो खुदारा आप सबसे रिक्वेस्ट है इनकी मदद कीजिए। अंकल बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए, आपके आने से हमारे लिए बहुत बड़ी सआदत है कि आप हमारे शो में आए हैं, बहुत शुक्रिया। आपको सब लोग देख रहे हैं, जाते जाने से पहले कुछ कहना चाहेंगे सबको? बस एक ही लफ्ज़ कहेंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत खूब, बहुत खूब अंकल, बहुत दुआओं में मैं याद है। क्या हिम्मत है, मोहब्बत इस मुल्क के लिए, और वो इसीलिए है कि इन्हें पूरा यकीन है, इन्हें उम्मीद है कि पाकिस्तानी इन्हें मायूस नहीं करेंगे। जी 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 जी। और आप लोगों को सेहत तंदुरुस्ती दे, आमीन, ताकि आप अच्छे अमल कर सकें, आमीन, अच्छे अमल से ही मुल्क चल रहा हो चलता रहेगा, आमीन। बिल्कुल सही अंकल, बहुत शुक्रिया आपका अंकल, जज़ाकअल्लाह। अपनी दुआ में मैं याद, बिल्कुल जी, किकदा की जाने से गिफ्ट हैम्पर है। मुझे ऐसा लगता है राबिया कि मैं पता नहीं, एक ऐसे लोगों को देखता ना तो दिल टूट जाता है। अच्छा वो क्योंकि रब ताला की आजमाइश है, दिल बेहद दुखता है, तकलीफ़ में आता है, लेकिन फिर मैं सोचता हूँ कि ये बहुत से ऐसे लोग हैं जो इतना नेक काम करते हैं जिनकी वजह से ये दुनिया चल रही है। आप उनकी हिम्मत देखिए, हौसला देखिए कि वो अपनी इस हालत के बावजूद, अपनी बीमारियों के बावजूद हम सबको दुआ दे रहे हैं, अपने बच्चों को दुआएं दे रहे हैं, अपने बच्चे का सोच रहे हैं कि उसकी तनख्वाह बहुत कम है, उसका घर चलाना बहुत मुश्किल है, इतने अच्छे दिल का ये। बिल्कुल, हमारे जो बहुत से सरकारी इदारे भी हैं, बहुत से और इदारे हैं, जैसे सालानी का नाम लिया, ईदी सेंटर का नाम लिया, फिर JDC का है। मैं चाहूँगा हमारे इतने इदारे सुनते हैं, देखते हैं, छिपा हैं, प्लीज़ काइंडली हम सबको पैगाम भेजेंगे इन बुज़ुर्ग की, ये हमारे बुज़ुर्ग हैं पाकिस्तान के, अलमुस्तफ़ा ट्रस्ट हैं, हम सबको पैगाम भेजेंगे किसी तरह से इनकी, किसी तरह की भी कोई हेल्प हो सके ज़रूर करें हेल्प। आगे ईद भी है, रमज़ान भी है, ठीक है जी अंकल, इंशाल्लाह आपकी मदद होगी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिए, देखते रहिए रमजान पाकिस्तान, रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक कहते हैं रमज़ान पाकिस्तान की लाइव ट्रांसमिशन आप लोग देख रहे हैं, और नाज़रीन हमें ज्वाइन कर चुके हैं हमारे प्यारे प्यारे बच्चे। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। आज बच्चे कम लग रहे हैं मुझे, वही मैं कह रहा हूँ, बच्चे कम क्यों हो गए हैं यार भाई, कल इस्माइल, कल बच्चे ज्यादा आने चाहिए थोड़े से, हाँ थोड़े कम हो गए, हाँ कुछ ज्यादा होने चाहिए, होने चाहिए ना, कल भी और फिर सैटरडे को भी ना, इंशाल्लाह हर रोज अब ज्यादा होने चाहिए। अच्छा क्योंकि थोड़े दिन रह गए इन बच्चों के साथ, तो 20 दिन और गुजारेंगे हम, तो फिर वो अच्छा रहता है, एक यादगार रहती है। अच्छा ये कहा है तो मुझे रियलाइज हुआ है कि 10 दिन हो गए है ना, देखिए गुजर रहे हैं बहुत जल्दी जल्दी, इस दफा हम बहुत खुश है ना, मुतमईन हमें मुश्किल नहीं लग रहे, शायद ये भी वजह हो सकती है, आसानी से गुजर गए, कब गुजरेगा ये रमजान। अच्छा भाई हाँ। एक चीज, आज डाउन सिंड्रोम डे है, तो मैं चाहता हूँ हम, क्योंकि आप जानते हैं डाउन सिंड्रोम एक ऐसा इशू है, एक ऐसा प्रॉब्लम है जो बच्चों में होता है, और वो बच्चे स्पेशल होते हैं तो हम उनको इंक्लूड करते हैं, बहुत इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं। हमारे यहाँ पे एक बच्ची आई भी थी,
जो छोटी सी नेकी में मौला। तो बिल्कुल मौला उसका नाम था, तो वो भी डाउन सिंड्रोम के साथ कितने प्यारे होते हैं, कितने प्यारे बच्चे होते हैं, डिफरेंटली एबल्ड होते हैं। बिल्कुल, मुझे तो ये लगता है कि बहुत सेंसिटिव होते हैं, बहुत समझदार होते हैं, बहुत जल्दी चीजों को पिक करने वाले होते हैं, बहुत मोहब्बत वाले बच्चे होते हैं। इफ दे लाइक यू, यस दे वुड लव यू, यस वो कुछ भी करेंगे फिर आपके लिए। और क्या खूबसूरत होता है, लेकिन माँ बाप के लिए ऑफ कोर्स एक बहुत बड़ा बहुत आजमाइश बहुत बड़ी, खासतौर पर जो बेटियां होती हैं, जाहिर है व्हेन दे गेट मैच्योर, तो एक बहुत बड़ी माँ के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है उनको पालना कैसे, किस तरह उनकी हिफाजत करनी है। तो बस दुआ किया करें। अब तो डाउन सिंड्रोम के टेस्ट भी हो जाते पहले से हो जाते हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। ज्यादा जो गायनेकोलॉजिस्ट हैं वो भी ये कहते हैं कि अगर बहुत ज्यादा फैमिली मैरिजेस है, मतलब एक ही उसमें आपने कजन मैरिजेस जो होती हैं उनमें बहुत हो सकता है, बहुत ज्यादा अगर आपने आपस में रिश्ते कर लिए तो उससे एक बहुत बड़ा डाउन सिंड्रोम का निकलता है। बिल्कुल सी जी, 21 मार्च डाउन सिंड्रोम का डे रखा जाता है कि इनको भी इंक्लूड करके ज़िंदगी में शामिल करके ये जो लेस एबल बच्चे हैं उनको भी आगे बढ़ाना चाहिए, सिखाना चाहिए, पढ़ाना चाहिए। अच्छा साहब, उसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊं कि आज सुबह मैं इंडस हॉस्पिटल खुद गया था यहाँ पे आने से पहले, और वहाँ पे भी जी, और वहाँ पे भी अच्छा यू सॉ इट, वहाँ पे भी मैंने स्पेशली ये जो बच्चों का जो कैंसर के पेशेंट्स होते हैं उन बच्चों से मुलाकात की, वहाँ पर भी मुझे कुछ डाउन सिंड्रोम से रिलेटेड बच्चे मिले, और फिर मुझे ऐसा लगा कि ज़िंदगी कितनी मुश्किल भी हो सकती है और अल्लाह ताला का हमें शुक्र अदा करना चाहिए अगर आप बिल्कुल सही हैं, सेहतमंद हैं। लेकिन अगर आप बिल्कुल परफेक्ट हैं और अल्लाह ताला ने आपको सही बनाया जिस तरह हम आपके सामने आप यहाँ पे सब मौजूद हैं, तो फिर आपका एक फ़र्ज़ बनता है कि आप अपने अपने तौर पर एक ऐसा बच्चा या ऐसी बच्ची या ऐसी फैमिली को देखें, उनका ख्याल करें, आप अडॉप्ट कर लें। अगर आप ज़्यादा पैसे नहीं खर्च सकते ना तो सिर्फ उनको कुछ वक्त दे दें, अपना वक्त दीजिए, अपना वक्त प्यार से उनसे बात कीजिए, उनकी कोई गम है वो सुनिए, उनको अच्छी बात कीजिए, ये भी यकीन कीजिए कि अल्लाह इसका भी बहुत बड़ा अजर देता है। तो ये जरूर सोचें, स्टार्ट स्पेंडिंग योर लाइफ फॉर समवन एल्स, यानी आप किसी और के लिए जीना शुरू हो जाएं, वो आपके घर से ही मैं आगाज करती हूँ कि आप कभी अपने बच्चों के लिए जीना शुरू हो जाएं, अपने हस्बैंड के लिए आप कुछ चीज कॉम्प्रोमाइज करें, कुछ सेक्रीफाइस करें, अपने अपनी मोहब्बत से, अपनी मर्जी से, उस जिंदगी का मजा अलग होता है। और फिर ऐसे जो आपसे रिलेटेड नहीं है, जैसे एसन ने बच्चों का जिक्र किया, ऐसे बच्चे या ऐसे बुजुर्ग आप जाके जो ओल्ड एज होम है वहां जाके बुजुर्ग जो माए हैं, ऐसे ऐसी जगह ऐसे इदारे जहां पर लोग माओं को अपनी छोड़ जाते हैं, वो बदनसीब औलादें जो अपने जिंदगियों में कंफर्ट के लिए अपनी बूढ़ी माओं को छोड़ जाते हैं, कभी जाएं उन माओं के साथ इफ्तार करें, उनके साथ टाइम स्पेंड करें, उन्हें ईद के कपड़े देने जाएं, तो आपको इस बात की रियलाइजेशन होगी कि हम हमारे सर पर अगर हमारे माँ का बाप का साया है, हाथ है, हम कितने खुशनसीब हैं। बिल्कुल, और उनसे पूछें जिनके माँ बाप गुजर गए हैं। और मैं ये समझता हूँ कि आपके माँ बाप, ठीक है अगर आप फाइनेंशियली अगर वो स्टेबल हैं, और बहुत से ऐसे घराने जहाँ पे माँ बाप बहुत देर तक बच्चों का ख्याल रखते हैं, बचपन से लेके बड़े होने तक बच्चों को पालते हैं, उन पर पैसे खर्चते हैं और नहीं चाहते कि बच्चे फाइनेंशियल उनकी हेल्प करें, लेकिन उनसे प्यार से तो आप उनको रख सकते हैं। उनको बस ये आप समझिए कि एक किंग और एक क्वीन, एक बादशाह और एक मलका है, आपके घर में है या कहीं दूर रहते हैं, आप उनको उसी तरह ट्रीट करें प्यार और मोहब्बत के साथ, तो ये बड़ा जरूरी है। तो जनाब आज बच्चे साथ है, कोलगेट का हमारा सेगमेंट है, कोलगेट आप जानते हैं कि कोलगेट के कुछ पॉइंट्स हैं जो यहाँ पढ़ना चाहूँगा, वो बहुत ज़रूरी हैं कि अच्छा जी कोलगेट के जो स्पेशल पॉइंट्स ये कि जिसका कैल्शियम बूस्ट फॉर्मूला दांतों में कैल्शियम की कमी को दूर करके उन्हें बनाता है बहुत स्ट्रॉन्ग, जब आपके दांत स्ट्रॉन्ग होंगे तभी वो ठीक से खाना चबाएंगे और आपको मिलेगी दुरुस्त ग़िज़ाइयत जिससे आप बनेंगे स्ट्रॉन्ग, तो जब दांत स्ट्रॉन्ग तो मैं स्ट्रॉन्ग। वंडरफुल भाई, कौन कौन सुनेगा कहानी, दो कहानियां मेरे पास, एक बड़ी कहानी एक छोटी कहानी, आप बताएं कौन से सुना। आपका जो दिल करता सुना दे, लेकिन उससे पहले वो हमें कुछ सुनाना चाहता है। पहले सुनाओ, अगर इन्होंने अच्छी बातें सुना दी हम कहानी मिस कर देंगे आज। तारिक भाई तपेंगे ना, कोई माइक दे दो भाई उसको, माइक दे दो भाई ऐसे चश्मे छोटे ऐसे जी। आपको कौन सी मिठाई पसंद है? मिठाई बड़ा मुश्किल सवाल है यार, वो जो होती है ना शेफ समिया मुझे बताएं, वो जो गोल्डन वाले होते हैं, चमचम नहीं होते वो बट गोल्डन, क्या उसको कहते हैं, बंगा ढाका चमचम है ना, ढाका चमचम, भाषानी चमचम, भाषानी तो एक ब्रांड है ना, इसको बेसिकली वो जो ब्राउन कलर ब्राउन कलर की होती है ना उसके भाषा में कोकोनट होता है, इट्स कॉल्ड ढाका चमचम, बकौल तारिक भाई के दैट्स माय फेवरेट मिठाई।
अरे यार आपने क्या याद करा दिया, वो वैसे नाम तो पता नहीं ना मुझे, नहीं एक ये कोकोनट और इसका पनीर का बनता है वो स्वीट्स, I don't want to name the brand, बट वो खास बनता है, उसका नाम है कच्चा गुल्ला, कच्चा गुल्ला, वो ये इसका बनता है ना पनीर का, उसका तो कोई जोड़ नहीं होता यार, वो सबसे बेस्ट है। अच्छा वो एक स्क्वायर वाली जो है उस ब्रांड की, उसका नाम है पनीर बर्फी, और गोल वाले का नाम, वो सोच रहा मैंने क्या पूछ लिया, गोल वाले का नाम है कच्चा गुल्ला, कच्चा गुल्ला। अब मैं आपको एक और मजे की बात बताऊं, कच्चा गुल्ला, हाँ अच्छा, क्योंकि वो पकती नहीं है ना, इट्स द काइंड ऑफ मिठाई जिसको फ्राई नहीं किया जाता, कच्ची। अब एक और बात, मेरे अब्बा जब आते हैं मेरे घर तो कच्चा गुल्ला लेके आते, 2 किलो का। अरे यार याद करा दिया, वो खाने का दिल कर रहा है, कैसे कल मैं आपके लिए लेकर मंगवाते, कहाँ से मिलता है वो यार, दुकान से नहीं मतलब यहाँ अपने डिफेंस एरिया से, नहीं डिफेंस से नहीं मिलता, वो कहीं दूर है, हाँ उस पार से मिलता है, मैं ले आऊँ। अच्छा ठीक है सर, नहीं आप उधर से उसके करीब है आपके, बस ठीक है आपने लेके आना है, करीब नहीं हुए तो मैं जाऊंगी उसके लिए और लेकर। ओके अच्छा, हमारी गेस्ट है बहुत जबरदस्त, पहले तो उनके लिए जोरदार तालियां बजाई गेस्ट के लिए, प्लीज वेलकम शाइस्ता लोधी। ये जो हंसी है ना, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपके, माय मेंटर माय टीचर, ओह माय गॉड, मेरी सबसे प्यारी, डोंट रिपीट दिस, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप शायस्ता, खैरियत से, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम, रमजान मुबारक आप तमाम लोगों को, आपको मुबारक, आप इतनी वार्मली मिली हैं आप राबिया से, और मेरे तरफ तो मतलब वो ये होता ना कि सलाम तो आप ही मुश्किल से आपने, क्या बात कह दी हसन, क्या अच्छा हम सिर्फ इतना तो कर सकते हैं ये तो कर सकते हैं। अच्छा मुझे किसी ने बोला आप रमजान में जरा दूर दूर क्यों, तो मैंने उनको बड़ा अच्छा जवाब दिया, मैंने कहा देखें देखिए साफ सी बात है, ये बताना जरूरी है कि रमजान में हम अपनी मर्जी से काम कर रहे हैं, तो जरूरी तो नहीं कि वो जब डायरेक्टर हमें कहता ना कि आप किसी के साथ डायलॉग बोलें, किसी के करीब बैठ जाएं, किसी के साथ एक्टिंग कर लें, वो डायरेक्टर की मर्जी होती है, हमारी मर्जी सोना होती है, बाजवा से जो नजदीकियां थी वो आपकी मर्जी थी कि डायरेक्टर की थी, मुझे इस बात पे कहीं ना कहीं ताना मिल जाता है, सोनम बाजवा ये कि रोजाना मुश्क जोड़े देता है, मुझे याद आ जाता है मेरी गलती, अब मैंने मैंने समझाया वो मेरे डायरेक्टर की डिमांड थी, मैंने वो किया, ये हमारी अपनी मर्जी। अच्छा बहुत वेलकम शाइस्ता, फौरन फौरन कहीं और लेगी कॉन्वर्सेशन, अच्छा एनी हाउ गुड टू सी यू, आप पहले ये बताइए आप कितनी उस्तानियां हैं, क्योंकि 2-3 मुझे बता चुकी हैं, और कौन सी उस्तानियां, मैंने आपको बताया था यही मेरी उस्तानी है, ओनली वन एंड ओनली, और भी बताई थी आपको, कौन आपने कहा था मेरी मेंटर है वो भी बहुत अच्छी, नहीं मैंने आपसे कहा था, अच्छा वो नहीं है यानी कि, अच्छा ये नादिया की बात करी, नादिया खान वो नहीं नहीं, नादिया के साथ मैंने कभी काम नहीं सीखा, अच्छा मैंने आपसे कहा था कि जब मैं एक ब्रांड के ऑडिशन पे गई तो शाइस्ता सामने बैठी थी, उन्होंने मुझसे पूछा हु इज योर फेवरेट होस्ट, एंड आई सेड आई रियली लाइक नादिया, यू आर कमिंग, आई नो नो व्हाट यू वांट टू डू, नॉट एट ऑल, इट इज नॉट गोइंग टू हैपन, नॉट गोइंग टू हैपन, नॉट, आई से यू लुकिंग वेरी नाइस, बहुत अच्छी लग रही है, लुकिंग लाइक अ वाओ। अच्छा कैसी है, खैरियत से हैं, बिल्कुल खैरियत, रमजान में तो आप एक और शो फहद के शो में भी दिखाई देती हैं, और कितने दिनों का होता है फहद का शो आपका, 30 days फुल जी, अच्छा और कितने घंटे वहां गुजरते हैं, बहुत सारे 2-4 घंटे तो गुजरते हैं, लेकिन शाम में बीच में गैप्स भी आते हैं, तो उसके अलावा रमजान में एक तो वो मसरूफियत है, माशाल्लाह यू रनिंग योर क्लिनिक आल्सो, फिर दूसरे शोज भी करती थी, अपना पॉडकास्ट भी चल रहा है, इतना कुछ ये लड़की करती है माशाल्लाह, और रमजान कैसे गुजारती है माशाल्लाह, मैं अभी रमजान से 3 दिन पहले आई हूँ उम्रा करके, माशाल्लाह वालिद को माशाल्लाह उम्रे पे लेके गई, बिल्कुल आई सॉ द पिक्चर, कोविड लेकर आई लेकिन अभी मैं तो आइसोलेशन में गई जी, मैं हॉस्पिटल में, अभी भी यानी कोविड उस तरह से, अच्छा सऊदीया में तो बहुत ज्यादा, सऊदीया में बहुत ज्यादा माशाल्लाह, मैं इस दफा सऊदी स्टेट गेस्ट थी, अरे क्या बात है, क्या बात है, मेरे अब्बू और मेरी बेटी हम तीनों, मेरा बड़ा मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अपने वालिद को, वैसे तो उन्होंने उम्रे किए हुए हैं लेकिन खुद से लेके जाऊँ और खुद हर चीज में शामिल उनकी, मुझे बड़ी दुआएं मिली हैं माशाल्लाह। राबे आप जानती हैं लास्ट टाइम पिछले रमजान में शाइस्ता अपने घर में हमेशा गैदरिंग करती हैं और वहाँ पे ज्यारात कुछ आई हुई थी माशाल्लाह, वहाँ पे हम स्पेशल बिल्कुल, और वो गिलाफ काबा जो लिखे हुए उसके ऊपर आयात जो लिखी होती है कुरानी हरूफ सोने की तारों से, एक तो वो इनके पास आए हुए थे, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुंह मुबारक, उनका बाल आका, मैं मतलब आई वॉज वो शाइस्ता के घर पे हम लोग देखते हैं, फिर वो कारपेट जो रियाज़ुल जन्ना जो जगह है जिसको हम जन्नत का टुकड़ा कहते हैं उसका कालीन, सोचिए उठ के इनके पास आया, मैंने शाइस्ता ने
अदनान ने, एजाज ने, सबा फैसल ने नवाफिल अदा किए, शाह जी अमजद शाह साहब, अमीन अख्तर साहब, फिर सबूर भी और बहुत से लोग थे। तो वहाँ पे एक दुआ भी थी इमरान अल्लाह कल्याणी की। तो ये बड़ा एक सिलसिला मुझे खूबसूरत लगा कि अगर हम देखें बड़ी पार्टीज होती हैं, बड़ा लोग इन्जॉय करते हैं, बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन ये जो गैदरिंग होती है ना, इस पे जाने का और इसमें बैठने का अपना ही एक अलग अपना सुरूर होता है। बिल्कुल उसका वो आप जानते हैं और आपका अल्लाह जानता है, तीसरा आदमी बिल्कुल नहीं जानता। आपकी जिंदगी इतनी मसरूफ है, आप क्लिनिक चला रही हैं, एसएल बेसिक्स है, सब कुछ होने के साथ टीवी पर एसएल बेसिक्स है, एसएल नेचुरल्स है, और अब शीन बाय शायस्ता। यस, अरे यस यस यस, वो क्या है, मेरे अपने कपड़े, क्लोदिंग लाइन शीन बाय, मैंने आपको बताया था कि शीन बाय, वो यूनिक पहना, बहुत अच्छा लगा कि शीन उर्दू में शीन, नहीं तो ये उन्हीं का नहीं पहना हुआ आज आपने, नहीं तो उनके जो अच्छा, वो जो एक आपका जो ऑयल है, क्या ऑयल है जो बहुत अच्छा, जिंजर ऑयल यार कमाल ऑयल है शाइस्ता का, वो कब आ रहा है मेरे पास दोबारा आपके लिए, मैं दोनों के लिए आज बास्केट्स लाएंगे। और उसके अलावा फिर आप जाहिर है वो जो खवातीन का जोड़ा वो तो राबिया को ही भेजेंगे। हां हां बिल्कुल, और राबिया ने पहनना है, बिल्कुल डन हो गया। सदफ और आपने जो शूट करवाया बहुत अच्छा, अगर अभी तक आप लोगों ने शीन वाला शीन है और एस एच डबल ई वाल एन वाला शीन है, अगर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से जाएं इंस्टाग्राम पे, शीन हमारी एक एक्टर भी रहती है, उनका कोई ताल्लुक नहीं है इस ब्रांड से, इस शीन का ताल्लुक है। ये देखिए ये शरारते करता है, मतलब मैं नाम ले लूं, जब से आप बाजवा से इंस्पायर हुए तो उसके बाद अच्छा भाई मैं कुछ नहीं कह रहा, आपका तो शीन काफी बाजवा को आप सोनम जी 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 ठीक है। अच्छा जी शायस्ता ये बता दीजिए, आपको कंफ्यूज करना चाह रही थी, नहीं आप नहीं करें। अच्छा एक चीज शायस्ता से, एक सवाल, एक सर, एक तो शायस्ता लोगों को ये बता दें कि आप जो स्लिम और स्मार्ट रहती हैं उसके पीछे असल राज क्या है, ये जरूरी है सवाल। दूसरा सवाल जो हमें लगता है कि लोग बहुत वो सवाल पूछ रहे थे कि आप इतनी फ्रेश कैसे दिखती हैं, मतलब लोग ये समझते हैं कि सारा कुछ मेकअप होता है। मैं बताता हूँ कि मैं इनको बगैर मेकअप के भी देखता हूँ, मेकअप बहुत हल्का सबने किया हुआ, दोनों ने हार्डली किया हुआ है, ये वैसे भी बहुत फ्रेश है दोनों। ये तो, जीन्स हैं, जीन्स अच्छा, ये होती है, नेचुरल है। नहीं नहीं अल्लाह अम्मी की तरफ से भी मिलती है ना, अम्मी वो ना होती तो मसले होते हैं, फिर मैं अपनी केयर करती हूँ, ख्याल रखती हूँ। आपकी स्किन जितनी भी अच्छी होगी आप उसका ख्याल नहीं रखेंगे तो ये हमेशा नहीं रहेगी। बहुत छोटी सी थी राबिया, हालांकि मेरी अम्मा की लाइफ तो बहुत टफ थी, नौकरी करना और ये वो फला, मैं बहुत छोटी सी थी उस वक्त, मैंने अपनी माँ से नहीं सीखा ये, क्योंकि मेरी माँ ने कभी अपनी केयर नहीं सेम मेरी अम्मा का यही हाल, लेकिन मैंने नो स्किन केयर, मुझे था हमेशा से कि स्किन अच्छी हो। मैं तो अपने मियां को भी अब के बताती हूँ कि रेटिनॉल का क्या है, हायलुरोनिक एसिड से क्या होता है, वाइटमिन लगा के देती हूं उसको, लगाना है एक दो दिन लगा देती, फिर वो कहता खुद रोजाना तुम 15 मिनट मुझे कुछ नहीं, मुझे कुछ अच्छा मेरा, क्योंकि माय वाइफ मुझे वो लगाती रहती है और कुछ आजमाती है, ऐसा ये अच्छा है ये लगा लिया करो। उसके बाद क्या हो कि जब मैं बाहर जाता तो वो हमेशा कहती अपने लिए ये लेके आना ये लेके आना, तो लाया मैं अपने लिए हूँ अच्छा, और वो असल में मैं देखता हूँ वो कहाँ गया, वो मेरे लिए होता नहीं है, वो पूरे जो सबसे महंगे वाले जो उसने बताया ये तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है, ये तो सब वो उसके साथ म्यूचुअल यूजर चल रहा होता है, तो ये भी एक तरीका है अपने शौहर को। अच्छा मैं जो आपसे पूछना चाह रही थी वो ये कि विद ऑल ऑफ दिस हैपनिंग इन योर लाइफ, जो शाइस्ता अपना स्पिरिचुअल सुकून जिसमें समझती हैं वो क्या चीज़ है, लाइक हाउ डू यू फाइंड पीस? कमरे में बंद होना, और कमरे में बंद होना, और साल में जब अल्लाह पाक बुलाए तो उसके दर पे चले जाना। वाह, लोग जाते हैं, मैंने पूरी दुनिया देखी है, और मैं चूँकि ऑब्वियसली मेरा इस तरह के प्रोफेशन से ताल्लुक है, मैं डॉक्टर हूँ तो मैं दुनिया के हर मुल्क में गई हूँ, मैंने पढ़ा है, मैंने कॉन्फ्रेंसेस अटेंड की हैं, मैंने ट्रेनिंग्स की हैं, मैंने ट्रेनिंग्स करवाई हैं, मैं बाहर के डॉक्टर्स को भी पढ़ा रही हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी जब मुझे होता है कि मैंने कुछ टाइम अपने लिए मेरे लिए है तो फिर मैं सबसे पहले उठती हूँ, बैग बंद करती हूँ, अपने अब्बा को लेती हूँ, अपने बेटे को लेती हूँ, कोई भी जो तैयार हो जाए जब आप उतर रहे होते हैं और सामने पहला तजुर्बा तो आप बताएं ना, एक्सप्लेन करें ना, मेरे खुदा जो आपको पता था आपने नजरें झुकाई हूँ कि अब मुझे, मैं आज तक यही करती हूँ, मैं हमेशा वो कमरा लेती हूँ होटल का कि जहाँ से मुझे व्यू दिखे, खाना दिखे। का। और चूंकि कमरे में पहले दाखिल होते हैं आप बैग शेयर करते हैं, मैं कर्टन खोलती नहीं हूँ क्योंकि मैं
मुझे लगता है बस अभी दिल बाहर निकल आएगा, अल्लाह होता है, अब भी ये दिल बाहर निकल आएगा, और हमेशा ऐसे ही होता है, ऐसे ही होता है। वो मुझे अपनी जब मेरी पहली दफ़ा नज़र पड़ी थी, मुझे आज तक अपनी वो दुआ भी याद है, और अब भी जब भी पहली दफ़ा मेरी नज़र पड़ती है मेरी दुआ बदली नहीं है, नहीं बदली नहीं है मेरी दुआ, मेरी दुआ बदली नहीं। और मैं ये भी पूछना चाहती हूँ, लोग कहते हैं कि दुआ कुछ लम्हों के लिए तो आप भूल जाते हैं और फिर कुछ लम्हों बाद आप दोबारा सी यू गेट योर कंट्रोल बैक और फिर आप दुआ मांगते हैं। अच्छा, इसलिए सॉरी, पता नहीं माँ ये सुन के मुझे ना बच्चों के साथ जाना उस जगह पे इसलिए समझ में नहीं, फ्रेंकली सही बात कि ना मुझे लगता है कि मेरे अटेंशन जो है ना वो अभिमान क्या करे, अभिमान का हाथ पकड़ू, वो ना वो जो एक लुत्फ है, वो जो एक सबमिशन है, वो जो एक अपने आप को दे देना है, सौंप दे, वो आप अगर अपने लोगों के साथ जाते हैं ना तो वो फिर अच्छा शायद से जब कहते हैं ना कि जो आखिरत का जो समा होगा, जो रोज़े माशर होगा, इतनी नफसा नफसी होगी, हर कोई अपने बारे में सोचेगा। मुझे फर्स्ट टाइम इसका अंदाज़ा हुआ जब मैं उम्रा कर रही थी, मुझे गुस्सा आ रहा था कि क्यों मैं किसी की वजह से पीछे रह जाऊँ या मैं उस पर फोकस ना कर सकूँ। मैंने पहला उम्रा तो कर लिया अपने मियाँ के साथ, हमारे दो कजिन्स गए थे अपनी बेटी के साथ, तो क्योंकि मैं उसको स्ट्रॉलर में लेकर मैंने दूसरा उम्रा उबैद से कहा मैं अकेले करना चाहती हूँ, आई वॉन्ट टू गो अलोन। मैं तहज्जुद के वक्त गई और मैंने वो बिल्कुल फोकस जो दुआएं मांगनी थी, मुझे इतना मजा आया वो सफा मरवा वाला। और वो बड़ी एक मजेदार बात बताऊं, अब रियाज़ जन्नत पे जाना बड़ा मुश्किल हो गया है क्योंकि वो एक ऐप है, वो खवातीन के लिए तो और भी मुश्किल, टाइमिंग के लिए बहुत मुश्किल हो गया। मेरा कोई चांस नहीं था कि मैं जा सकूं, बहुत दफा मैंने ट्राई किया, फेल ट्राई किया, फेल, कुछ समझ में ना आए। मैं तहज्जुद पढ़ी कमरे में और तहज्जुद पढ़ के फिर मैं लेटी है, मैं सोच रही हूँ अल्लाह मियाँ बस अब आज तो आखिरी दिन है, मैं चली जाऊँगी, मिलेगा या फिर नहीं, पता नहीं क्या होगा क्या। आप यकीन करें वो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे, फ़ोन बजता है मेरा। अच्छा। और मुझे कॉल आती है, उन्होंने कहा आप डॉक्टर साहब बोल रही हैं, उन्होंने कहा मेरी बेगम इस वक्त रियाज़ुज़्ज़न्ना का उनके पास पास है, वो वहीं रहती थी, वो वहीं के लोकल लोग थे। और अगर आप सुन रहे हैं आप लोग, तो आपको अल्लाह ताला उम्र भर के लिए इसकी जजा दे, उम्र भर के लिए आपको झोलियाँ फैला फैला के मैं दुआ देती हूँ। तो उन्होंने मुझसे कहा कि उनके पास ना वो पास है अगर आप जाना चाहें। मैंने आप यकीन, और उन्होंने मुझे कहा, मैंने कहा मैं कब तक आ सकती हूँ, उन्होंने कहा 5 मिनट हैं। मैंने कहा मेरे होटल से 5 मिनट में वहाँ पहुँच नहीं सकती, ऐसा मुझे नहीं पता मैंने कैसे वजू किया है, मुझे नहीं पता मैंने कैसे बाया दिया पहना है, मुझे नहीं पता मैंने कौन से जूते पहने हैं, और मैं जो भागी हूँ क्योंकि उस वक्त वहाँ ना फजर की अजान हो रही थी और वो आपको पता बंद कर देते और वो बंद कर देते हैं। मैं एक गेट पे गई वो बंद, मैं दूसरे गेट पे गई वो बंद, और मैं जिस तरह से भागी हूँ मैं खुद, और फिर कॉन्टेक्ट भी करना था और वो लोकल थी, मैं कभी जिंदगी में मोबाइल अपना, उन्होंने मुझे कहा कि आपको अपना अपना मोबाइल आप मुझे दे दें और मेरा मोबाइल आप खुद ले लें। मैंने उनका मोबाइल झपटा, मैंने कहा मोबाइल शबाइल जाए भाड़ में दुनिया, और आप यकीन करें मुझे घंटा मिला वहाँ, और मैं सिर्फ वहाँ उजालियाँ देखती थी, रोती थी कि मेरी इतनी औकात ही नहीं है, क्योंकि कोई आपने सजदे का मौका दिया, कोई चांस ही नहीं था। और फिर लोग क्या कर रहे थे मुझे, शायद लोग अपनी यादों के लिए करते, आप जो बोलने जा रही मैं समझ गई हूँ, फोन से वहाँ लोग मुझे कह रहे अरे अरे, और खुद भी जाली, मैं आप मांगे वहाँ आप अपने आप को सुपुर्द कर दें, कौन सा मौका है तस्वीरों का, इधर तस्वीर है, ये इधर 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 तस्वीर है, इधर तस्वीर है, और क्या चाहिए, और पूरे सफर में, इस पूरे सफर में आपको इस बात का अंदाजा होता है खुद बजाते खुद कि आपकी कोई औकात नहीं है, यूर नो वन, यूर जीरो, कोई औकात कुछ भी नहीं है आप। और इस सफर में आपको ये भी अंदाजा होता है कि वो जो शायद बैठा है ना घुटने पे अपना सर रख के नीचे, वो अल्लाह के दरबार में पता नहीं कितना बड़ा करीब है अल्लाह के। मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मैं तो बहुत दुनिया वाली हूँ। बिल्कुल सही, बिल्कुल तो सही। आपको अपनी औकात समझ में आ जाए, यही वो एहसास नदामत है जो हमें वो कहते ना कि आगे लेकर चलता है, और इस आस उम्मीद पे कि अल्लाह ताला गफूर रहीम है, यकीनन हमारे साथ अच्छा मामला करेगा। नीयत बहुत ज़रूरी है शायस्ता, अच्छी नीयत इंसान की अगर हो तो आपके काम आपकी चीज़ें खुद ब खुद बदलती चली जाती हैं, आसान भी हो जाती हैं। ये आपकी चॉइस है एज ए ह्यूमन, इट्स योर चॉइस। हम लोग ना बड़े मुझे लगता है दुनिया के लोग हैं भी, नीयतें क्या होती हैं,
लमिया अगर मैं ये करूंगी ना ट्रेडिंग, हाँ ट्रेडिंग होती है, लमिया मुझे अच्छी गाड़ी दे देना, अल्लामिया मेरी औलाद को नेक बना देना, अल्लामिया ये करते ना हम, यही मांगना चाहते, अल्लामिया और शोहरत दे देना, अल्लामिया अच्छा काम दिलवा देना, यही होता है। मैंने और आपने कभी ये मांगा कि अल्लामिया मुझे इस काबिल करना कि मैं लोगों के लिए कुछ कर सकें? बिल्कुल, हम ये नहीं मांगते इस काबिल बना, क्योंकि दुआएं मेरी तो मेरे लिए ख़त्म ही नहीं होती। दुआ तो वो है कि मैं, मुझे लगता है मैं कोई, अल्लाह माफ़ करे तो अब्बा, मेरे तो कोई औकात नहीं ना मेरी कोई नॉलेज है, मगर मुझे लगता है कि दुआ तो असल में वो है जो आप दूसरों के लिए मांगते हैं, अपने लिए अपने लिए दुआ मांगते हैं कि मेरी सेहत रहे सब कुछ, लेकिन मुझे लगता है कि दुआ तो वो होती है असल में जो मैं आपके लिए मांगूँ, आपको तो देख के मांगूँ, उसका अजर भी बहुत, जो लोग इस कैमरे पे हैं उनके लिए मांगूँ, दुआ ये नहीं है कि मैं अपने लिए कुछ मांगूँ। बहुत अच्छी बात है शायस्ता, और मैं ये बात आपकी बिल्कुल आगे बढ़ाते हुए कहाँ क्या शुरू कर दिया बिल्कुल सही शायस्ता, एक और छोटी सी बात यहाँ पे हमें ब्रेक लेना है, लेकिन लेकिन एक बात मैं यहाँ पे जरूर ऐड करना चाहूँगा कि जो आपने बात की वो बहुत ज़बरदस्त है। इंसान को अपनी दुआ ही दूसरों के लिए दुआ से आगाज़ करना चाहिए, और आपके जो नसीबें वो तो मिल के रहेगा, अच्छी तरह मिल के रहेगा, लेकिन हमेशा मेरी जो पहली दुआ ये रही कि आखिरत की दुआ पहले होती है मेरी, मैं अपनी दुनिया और आखिरत को जब मांगता हूँ तो आखिरत, क्योंकि असल ज़िंदगी तो वो है शायस्ता जो बहुत लंबी, एक तवील हम कहते हैं ना, ख़त्म होने वाली, और ये तो आप सोचें आपने कब काम शुरू किया और कितना अरसा जो गुजरा है, शायद अभी आप सोचेंगे तो वो पल भर में गुजर गया, आपको लगेगा यार अभी तो शुरू हुआ है, और बाकी ज़िंदगी अल्लाह ताला अगर अच्छी गुजारे, लेकिन बहुत अच्छी बात है दूसरों के लिए दुआ करना और अपनी आखिरत के बारे में सोचना। शायस्ता से बात जी होगी, जब हम दुनिया हमारी अच्छी होगी, बिल्कुल बिल्कुल, और जो कोशिश करता है उसका पता भी चलता है, जो कोशिश करता है। आपने ये बहुत कम, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू शेयर दिस साइड ऑफ योर पर्सनालिटी, मुझे माइक दीजिएगा प्लीज, और मैं बहुत खुश हूँ कि आज आपने अपने बहुत सारे चाहने वालों के साथ ये साइड भी शेयर की, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं उनके, जो आपने चीजें बयान की है ना, बहुत सारे लोगों के साथ ये हुआ होगा, जैसे मेरे साथ राजुल जाना का इसी तरह का सिमिलर एक्सपीरियंस हुआ, मुझे लग रहा था अभी कोई निकाल ना दे, कुछ ना कर दे, फिर मैंने आंखें बंद की, मैंने नमाजें पढ़ना शुरू की, किसी ने निकाला, नो वन केम एंड आस्क्ड मी, आगे पीछे से जो औरतें जो वीडियोज बनाई थी सब उनको हटा रहे थे, नो वन आस्क्ड मी, पहुंचा तो मुझे तो ये मालूम ही नहीं था कि उन्होंने इस बार एप्लीकेशन वाला कर दिया है, पिछले साल की बात है, तो आप गए और आपको पता चला, मैं वहां पहुंचा तो मैंने कहा यार ये बहुत लंबी क्यों है, ये क्या हो रहा है, तो एक लड़का वहां पे था, उसने मुझे कहा एहसन भाई आए ये कर देता हूं आपको, वो उसी वक्त डाउनलोड करके उसने परमिशन लेटर ले दिया और वो चले भी गए, बहुत इजीली मिल जाती है ना। अच्छा मैं चाहूंगा कुछ चंद जुमले नात आप पेश करें, आप हमेशा पढ़ती हैं प्लीज, मैं पढ़ती हूं लेकिन, और मेरी बड़ी मेरी ख्वाहिश है कि मेरी आवाज इस काबिल हो जाए, इसलिए नहीं कि आवाज अच्छी नहीं, इसलिए नहीं, क्योंकि दिल में दर्द है, बिल्कुल अकीदत है, वो शायद मैं रियाज करूं तो आवाज में कभी ना कभी आ जाए निखार, लेकिन आपको इतनी तौफीक दुनिया वाली हो ना, नहीं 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 शायस्ता, इसमें आवाज अच्छी होना या बुरी होना कोई काउंट ही नहीं करता, आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा, बर्दाश्त क्या, आपको, आप जिनके लिए पढ़ रही हैं वो हस्ती ऐसी है तो बस फिर आप, लेकिन हमेशा अपने आप से ये एक वादा करती हूँ कि नहीं मैं रियाज करूंगी, शायद कुछ बेहतर हो जाए, कभी मैं कहीं मिला दो तो पढ़ लूँ, लेकिन मैं इतनी दुनिया वाली हूँ कामों में मुझे फुर्सत ही नहीं मिली। नहीं आप कर रही हैं और अभी बहुत टाइम है, करेंगी इंशाल्लाह, आप पढ़िए। बिस्मिल्लाह, अल्लाह हू अकबर। तेरी चौखट के जो आदाब है मैं उनसे खाली हूँ, नहीं है मांगने का जो सलीका वो सवाली हूँ, इलाही तेरी चौखट पर भिकारी बन के आया हूँ, सरापा फख्र हूँ इज्जो निजामत साथ लाया हूँ, भिकारी वो के जिसके पास झोली है न प्याला है, भिकारी वो जिसे हिरसो हवस ने मार डाला है, ये आँखें खुश्क हैं
या रब इन्हें रोना नहीं आता, सुलगते दाग है दिल में जिन्हें धोना नहीं आता। इलाही तेरी चौखट पर भिकारी बन के आया हूँ, सरापा फ़क्र हूँ इज्ज़ो निदामत साथ लाया हूँ। माशाल्लाह, इतना खूबसूरत पढ़ा, इतने खूबसूरत अंदाज में, इतने दिल से, इतनी मोहब्बत से, बहुत प्यारे अंदाज में। जनाब एक ब्रेक यहाँ पे लेंगे, हमारे साथ शाइस्ता हैं, शाइस्ता से ब्रेक से वापस आएंगे तो बहुत से सवाल और भी करेंगे और किचन की तरफ भी बढ़ेंगे और ये पूछेंगे इनका फेवरेट फूड कौन सा है। जनाब एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिए, देखते रहिए रमजान पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। कहते हैं रमजान पाकिस्तान की लाइव ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं, जनाब शाइस्ता हमारे साथ मौजूद हैं, एक दफा फिर शाइस्ता को वेलकम कहेंगे। जनाब एक हदीस मेरी नजरों से गुजरी, उसका मफहूम कुछ यूं है कि हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने फरमाते हुए सुना कि ईमान की 70 से ज्यादा शाखें हैं और उनमें से पहली तो ये है कि अल्लाह को वाहिद एक मानना, अल्लाह की वादानियत, और उसी में से एक ये भी है कि किसी दूसरे की मदद करना, किसी इंसान की तकलीफ़ दूर करना। तो क्या ही ज़बरदस्त काम है कि जब आप अल्लाह को एक मानते हैं, रसूलुल्लाह को मानते हैं, इबादत करते हैं। इस बाबरकत महीने में बहुत कोशिश होती है कुरान पाक की तिलावत की जाए, नवाफिल अदा किए जाएँ, नमाज़ें पढ़ी जाएँ और तहज्जुद पढ़ी जाए, लेकिन उसके साथ साथ एक चीज़ जो बहुत आसान है उसको शायद हम कहीं भूल चुके हैं कि दूसरों की मदद करना, दूसरों के लिए आसानी पैदा करना बहुत जरूरी है। जहाँ जहाँ तौहीद का जिक्र है, इबादत का जिक्र है, वहाँ हुस्न अखलाक का जिक्र है। बेशक या तो बहुत ज्यादा इबादतों में बिजी हो जाते हैं तो हम ये भूल जाते हैं कि हमारा मिजाज कितना बुरा है। मैं बहुत सारे हम ऐसे लोगों को यकीनन जानते होंगे जो कोई नमाज नहीं छोड़ते, रोजा नहीं छोड़ते, हर साल हज पर जाते हैं, उनका मिजाज, लेकिन जब वो घर आते तो बीवी सहम जाती है, बच्चे साइड पर हो जाते हैं कि अब्बा बहुत गुस्से में, अब्बा हमेशा गुस्से में रहते हैं। ऐसे खवातीन भी होती हैं, ऐसी बिल्कुल होती हैं। हाँ, ऐसी होती हैं कि मैंने यानी काम किया, काम किया और मुझे क्या मुसीबत है और मैं क्या। हाँ, हाँ, तो इसलिए अपना इखलाक, अपना नंबर वन है ही ये ना कि तो हम ये मारी जाएंगी। हम दुनियावी तरक्की की बात करते हैं, ओ उनकी ये बहुत बढ़ गई, उन्होंने नई गाड़ी ले ली, हम ये नहीं सोचते पिछले साल से बेहतर मेरा अखलाक साल से बेहतर अगले साल होना। बिल्कुल सही, शाइस्ता जरा इधर आ जाइए प्लीज, आपके लिए वासिल भाई ने स्पेशल, आइए वासिल भाई, ये स्पेशल तोहफा है। मैं आपको ये बता चलूं, वासिल भाई हमारे बहुत प्यारे भाई हैं और इंतहाई खूबसूरत खत्ताती करते हैं, और इनकी खत्ताती आपको ये बताऊं, इनको जो शर्फ हासिल है इमाम हुसैन के रोज़े पर, वहाँ एक जगह मखसूस है जहाँ पे इनका लिखा हुआ वहाँ पहुँचा है और वहाँ पे लग रहा है। तो ये बहुत इनका, ये 22 कैरेट गोल्ड से लिखते हैं और ये मैं चाहूँगा कि आप खुद पेश कीजिए शाइस्ता को। यकीनन ये देखिए अल्लाहुस्समद, ये आप नीचे से ऊपर की तरफ है। हाँ। तो जब हम अल्लाह पर ईमान रखते हैं तो हमारी जिंदगी का सफर भी नीचे से ऊपर की तरफ है। ये मेरे लिए अल्लाह की तरफ से गिफ्ट है, आपके थ्रू आपको जरिया बना दिया। कल रात में अल्लाह से यही कह रही थी, उम्मीद आपको पसंद आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। और शाइस्ता आपको ये
भी बताता चलूँ कि यहाँ पे बहुत से गेस्ट आते हैं, लेकिन वासिल भाई ने आज पहली बार आपके लिए ये स्पेशल तोहफा पेश किया. इट इज नॉट दिस डजंट हैपन. मैं आपसे कह रही थी कि हमारे कुछ प्रोड्यूसर्स हैं शायद उसकी वजह से, जैसे मैं आपसे कह रही थी हमारे कुछ टीम मेंबर्स हैं, उनसे आपसे मिलने यहाँ है सेट पर. चलें जी, आइए शायद किचन की तरफ, किचन की तरफ बढ़ेंगे हम. प्लीज इधर आइए. हमारी समिया बहुत हमारी जबरदस्त शेफ हैं और बहुत खूबसूरत अंदाज में ये जो कार्ड आता है ना हमारे पास रेसिपी कार्ड, तब बहुत अच्छा पड़ती क्योंकि वो सारा उर्दू में लिखा होता है. एक चौथाई को हम शेफ समिया दो ब्रिटिश एशियन. ठीक है, शाइस्ता से क्या बनवा रही है? पिछले रमजान ये सीन था. उसका एक मिनट. अच्छा वैसे एक बात है, रमजान से पहले कोई कुछ एक छोड़ देनी है ना. मैंने पिछले रमजान में ये किया था, इस रमजान में चिंगारी कोई जो इस दफा तो आग लगा दी. इस दफा बात कर दो आग लगा दी. एक और बताऊं, ये जो मीम है ना आई लिव हियर एंड देयर, अब इसको किसी ने ना इस पे टोपी पहनाई हुई है और उस पे आई डू माय रमजान ट्रांसमिशन हियर एंड देयर. ये नया है, डोंट डू इट हियर एंड देयर, आई जस्ट डू इट ओनली पीटीवी ओनली हियर. अच्छा जी बनवाइए, क्या बनवा रहे हैं? मतलब ये था कि दीन एंड दुनिया को बैलेंस करना. बैलेंस करना बहुत अच्छी बात है. हां इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट. ओके, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द किचन. और हम लोग यहां पे आज बनाएंगे एक खास ड्रिंक है जिसका नाम है बनाना इलाची स्मूदी. इसके अंदर बनाना इस्तेमाल करेंगे, करशे जामी शीरी का जो इलाची फ्लेवर है उसको इस्तेमाल करेंगे. और दैट इज एसन. बस एसन ने कहा था कि हमें इसको ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करना चाहिए. और इसके इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो हैं केला एक अदद, दूध ऑल पर्पस का एक कप, बर्फ हसब ज़रूरत, इलायची दो चम्मच, ये इलायची पाउडर है, और उसके बाद फिर पाउडर चीनी तीन चम्मच. शुक्र केला बिल्कुल सही पड़ा यार. मुझे लगा अभी बोलेगी कीला अकेला. अच्छा एक बात, इसमें चीनी का लिखा हुआ है तो जब हम जामेशीरी डालते हैं तो देन यू डोंट नीड शुगर, इट्स स्वीट इनफ. इसके अंदर जो है वो इतनी शुगर नहीं है जितने रेड वाले के अंदर है. और ये जो है ये करशी जामेशीरी की तरफ से इन्हीं की ऑफिशियल रेसिपी है जिसके अंदर किलो पाउडर शुगर इस्तेमाल करते हैं. आस्किंग टू द सोसाइटी की मजा ले. ठीक है, नो बट बिकॉज़ आई लाइक, मुझे समहाउ चीजों में कम मीठा पसंद है. मुझे बहुत तेज स्ट्रांग मीठा वैसे नहीं पसंद, इसलिए मैं सजेस्ट कर रहा हूं. इलायची इसलिए भी बहुत बेहतर है कि डाइजेशन के लिए और ठंडक भी आपके मैदे को ठंडक भी है. और साथ ही साथ इसके अंदर जो खुशबू है that is amazing. ठीक है, यहाँ पे हम लोग all purpose का जो full cream milk है उसको अंदर डालेंगे, about 2 cups. नहीं उसमें नहीं, इसमें अच्छा ओके मैंने in the blender उधर का जा रहे 2 cups कैसे डालूं? अंदाजे से ये सारा डाल देंगे. कोई भी चीज जाया नहीं होती है. ये UHT की है. ये एक कप half और ऑलबर्स मिल्क जो है ये UHT ट्रीटेड है और साथ ही साथ 28 क्वालिटी चेक्स के बाद यहाँ पर आता है. क्या किया, क्या करना चाहिए सर? ये तो दो कप है, नहीं तो भी कम दिया है. ये दो कप एक्जेक्टली है क्योंकि यहाँ पे मेजरमेंट्स लिखी हैं. ये अब क्या करें? अब इसके अंदर हम लोग डालेंगे थोड़ा सा इलायची का सिरप. थोड़ा सा क्यों? क्योंकि यही उनकी ऑफिशियल रेसिपी है. ओके नहीं थोड़ा सा मैं आप ज्यादा डालें. ओके हाँ ये तो बहुत थोड़ा है. अच्छा से कलर आ गया. ये बहुत थोड़ा नहीं. ओए अच्छा कोई बात नहीं ये कफ सिरप बच्चे को जो देते हैं ना आप लोग उसको 4-5 दफा डाल दें. कम से कम 4-5 दफा डालना पड़ेगा. एक दफा और डालें शायद, एक दफा और प्लीज. ये देखें ये फिर आगे हैं बड़े मजे आ रहे हैं ना. मैं इतनी जोर से डालूंगी कि तक तुम्हारे ऊपर भी छींटे आए. ठहर जाओ तुम. नहीं अब नहीं अब नहीं और बस 5 हो गया बस. बस अब इसके अंदर हम दो चीजें डालेंगे. कभी आप लोगों को सुना सकती कि शाहजी क्या कह रहे हैं. अच्छा जी आगे इसके अंदर हम लोग डालेंगे बनाना. शाहजी कह रहे हैं बस टाइम थोड़ा देंगे आगे भी बढ़ना है. जी बिल्कुल बनाना थोड़ा सा डालेंगे अंदर. ओके एंड साथ ही साथ पाउडर्ड शुगर भी. वेरी नाइस. ये कम नहीं है बनाना? नहीं बिल्कुल सेट है 2 cups के हिसाब से. दिस 1 full-fledged बनाना. अच्छा और ये है पाउडर्ड शुगर. एंड फाइनली बर्फ डालेंगे बिकॉज वी वांट ए रिफ्रेशिंग स्मूदी. अरे वाह यार बर्फ. जनाब करशी का शरबत इलाचीन इससे ड्रिंक बना रही हैं डॉक्टर शाइस्ता. और मैं आपको बावसूक तरीके से कह सकती हूँ कि इससे बेहतरीन ड्रिंक नहीं है ये भी. और जो करशी जामेशीरी का रेड वाला होता है शरबत, इसके बगैर तो हमारे रोज़े पूरे हो ही नहीं सकते. तो अगर अभी तक आपकी ग्रोसरी में ये नहीं आया है तो जल्दी से जाएं
और लेकर आ जाएं कशी जामे शीरी। यहाँ पे अपने सूट शॉट में भी इस्तेमाल किया है आज। इसका ना टेक्सचर बहुत कोई विस्कस बहुत थिक नहीं है, बड़ा एक इस तरह का है जो लोग मिल्क शेक टाइप नहीं लेना चाहते वो भी आराम से पी सकते हैं, लाइट रहेगा। अरे मैं ट्राई कर रहा हूँ जरा ना एसन, आप जाके दूध दही वाली आपको लग रहा है दो जो यूं करके जी बिल्कुल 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 करते हैं ये देखे सेहरी ट्रांसमिशन तो नहीं कर रहे हैं तो नहीं नहीं बस सेहरी ये कर लो आजा भाई ये रह गया काम ये एक काम रह गया जो मुझे करना है वो है ये देखे ये यार ये देखें तो देखें जब मर्द जब मर्द किचन में काम करने का सलीका जानता तो हो तो आप समझ जाएं कि उसकी वाइफ ने बड़ा टफ टाइम दिया जो मेरे हाथ से सब करना चाहिए कि ना मैं ज्यादा किचन में काम करता ना मेरी बीवी हम दोनों टेबल बैठते इंतजार करते और अगर ये वाला हो कि ना मर्द किचन में काम करता और ना बीवी तो अल्लाह ताला ने बहुत पैसा दिया है। आमीन अल्लाह भैया थैंक यू वेरी मच अल्लाह की नेमत है। तो हमारे पास दो तरह की गार्निशिंग्स हैं, एक हम लोग बिल्स बनारस कर देंगे और एक बिल्कुल कर सकते हैं ऊपर करना चाहें। देयर वी गो। हाँ। अच्छा बट टू बी ऑनेस्ट शाइस्ता जो इलायची वाला जामे शीरी है वैसे तो लाल शरबत तो हमारा एक वो कहते हैं ना पाकिस्तान का एक ड्रिंक है खास घर घर का हमारा नेशनल ड्रिंक है बट इलायची करो ना बचपन का वो वक्त हाँ, कि हम लाल शरबत जैसे ही मेहमान जाते थे और लाल शरबत में जो वो जग में आधा बचा होता था उसके ऊपर मैं दूंगा ये। और अब इलायची वाला जो ड्रिंक है आई रियली लाइक दिस बिकॉज़ इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। कई सालों में एक ही कोविड वाला रमजान घर में अफ्तारियां गुजारी और उसमें मैं और मेरी जो नंद है सुनैला हम बड़ी वाली देखची लेते थे जो स्टील की होती है और उसमें तरबूज काटते थे छोटे छोटे चंक्स और फिर और उसमें आधी बॉटल डाल देते बहुत ज्यादा मजा आता है और अच्छी ड्रिंक बनती है और बहुत सारी बर्फ आए और करशी जामिश। अब बच्चों की तरफ आ जाएंगे क्योंकि राबिया सुनाएंगी एक बहुत प्यारी सी कहानी। रोजी मैं तो भूल गई हूँ डॉक्टर साहब सुनाएंगी डॉक्टर साहबा। अच्छा सर बच्चों से कुछ इंटरेक्शन करते हैं आप क्या कहोगे बेटा आ जाओ मैं आपको एक वो सुनाना चाहूंगा। वो क्या वो क्या वो बस वो क्या रिडल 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 एक पहेली ठीक है जी पहेली चाहता हूँ पूछे। हाँ पूछे सर। वो कौन सा पता है जो किसी को पता हो ना हो लेकिन आपको बताओ। वो कौन सा पता है जो किसी को पता हो या ना हो लेकिन आपको पता है शायस्ता बताइए। वो कौन सा पता है जो किसी को पता हो या ना पता ये पता है या पता अपने घर का एड्रेस अपने घर का पता अपने घर का पता तालियां वेरी नाइस। यार आपने मुझसे इतना मुश्किल इतनी मुश्किल रिडल और हाँ जी क्या पूछोगे चलो आज मैं आपको रमजान के अशर बताऊंगा। मैं भी डॉक्टर साहब से एंड में एक रिडल नहीं रमजान के अंदर क्या रमजान के तीन अशर उसकी भी सुन लो दोनों लड़कियों क्या रमजान के तीन अशर बताऊंगा। अच्छा बताइए। एक रहम है जो खत्म हो गया है दूसरा माफी तीसरा निजात निजात का तीनों अशर और आज पहला अशरा तो ऑलमोस्ट खत्म हो गया है। ठीक है जी आप क्या बोलोगे पोयम पोयम जल्दी से बोल दे यार एक मिनट चश्मा पहनो फिर हाँ चश्मा लगाओ ना क्यों उतार रही है कूल लग रहा था यार ये देख अब पता चला है ना वाह वाह क्या बात तैयारी करके भेजा फहद मुस्तफा लग रहा है फहद मुस्तफा और अदनान सिद्दीकी बराबर हाँ अदनान एक्चुअली ही इज वेयरिंग दीस काइंड ऑफ ग्लासेस दीस डेज। हाँ बेटा बोल ना लड्डू ना डमडम ना रसगुल्ला ना बर्फी ना रबड़ी ना सोवन हलवा मेरे घर आना है जरूर आइए जलेबी है मुझे पसंद जलेबी लाइए जलेबी जलेबी गोल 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 जलेबी जलेबी गोल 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 जलेबी मेरे घर आना है जरूर आइए जलेबी है मुझे पसंद जलेबी लाइए जलेबी जलेबी गोल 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 जलेबी जलेबी ये भी अच्छा है जलेबी जलेबी गोल गोल जलेबी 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 गोल गोल जलेबी। अब समोसे पे आ जाओ समोसा समोसा गरम गरम समोसा गरम समोसे गरम गरम समोसे गरम समोसे अभी
अभी कितना टाइम, अभी दो घंटे बाकी है और गरम गरम समोसे और जलेबी का जिक्र हो रहा है। ठीक है, क्या पता दिल पे क्या गुजरता है। अच्छा जी, आप बताइए आप क्या बोलेंगे। बहुत प्यारा, बहुत प्यारा। वेरी नाइस। हाँ बेटा आप बोले। पहली बताइए जी, क्या कौन सी चीज है जो पानी में डूब रही होती है उसको कोई बचा सकता नहीं है? ऐसी कौन सी चीज है जो पानी में डूब रही होती है उसको कोई बचा सकता नहीं है? इज्जत। अक्सर और बेशतर पानी में डूब रही होती है, जब एक बार डूब जाए तो उसको कोई बचा सकता नहीं। सूरज। सूरज जब डूबता है तो उसे कौन वापस लेके आता है? ये जो तीन निकम्मे बैठे हैं ना, उनसे तो तुम लोग बहुत मिलते हो। चुल्लू भर पानी में डूब जाते। आगे चलो जी, अगला नेक्स्ट। आज मैं आपको एक अच्छी बात बताऊंगी। ठीक है, ओके। अगर हम किसी के लिए भी कुछ लें तो हमें वही लेना चाहिए जो हम अपने लिए पसंद करें। ऐसा नहीं करना चाहिए कि हम किसी के लिए कुछ भी ले लें और खुद के लिए अच्छा रख लें। नहीं, हमें दूसरों को भी वही देना चाहिए जो हम खुद के लिए पसंद करें। वेरी नाइस, बहुत अच्छी बात, जबरदस्त जी। आप बोलें। मुझे एक टंग ट्विस्टर करवाना। टंग ट्विस्टर करवाना शायस्ता जी से। चले मुझे फंसवा दिया। Zebra Zack and Zebra Zick. इसको आप Zebra Zack and Zebra Zick. Zebra Zack and Zebra Zick. Zebra Zack and Zebra Zick. Next. Next. दो दफा बोला है टंग ट्विस्टर, at least 5 times बोलते हैं। Zebra Zack and Zebra Zick. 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 अच्छा, हम ब्रेक पर जा रहे हैं एसन, लेकिन ब्रेक पर जाते जाते मैं एक रिडल शायस्ता से पूछूंगी, इसका जवाब नहीं चाहिए, बस रिडल पूछेंगे और आप ब्रेक पे कट कर लीजिएगा। शाहजी रिडल ये है कि आर यू रेडी, पाकिस्तान ने 92 का वर्ल्ड कप कब जीता? यार बहुत एक ब्रेक लेंगे। शाइस्ता हमारे साथ ही है, बिल्किस साहब ने भी ज्वाइन किया, अभी कुछ देर में हाजिर होंगे। देखते रहिए रमजान पाकिस्तान। Assalamualaikum, welcome back. आप देख रहे हैं रमजान पाकिस्तान विद एहसन खान, शाइस्ता एंड राबिया। आज शाइस्ता भी है ना हमारे साथ। पहले तो आप दोनों होस्ट हैं, मेरा नाम नहीं, आप भी मेहमान हूं। यार एक पाकिस्तान की एक बड़ी होस्ट तो हैं ना, तो आप भी तो होस्ट हैं और आपके साथ मौजूद हैं। अच्छा, क्यों शाइस्ता और राबिया के अलावा इमरान उल हक कल्याणी भाई हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से आप? इमरान साहब क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह सब दुआएं। हमने माशाल्लाह वज़ाइफ का सेगमेंट करते, बिल्कुल, लेकिन वज़ाइफ के सेगमेंट से पहले हमारी बिल्किस साहिबा, डॉक्टर साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। भाई आज हम डॉक्टर बिल्किस के सेगमेंट में बात करने जा रहे हैं एक्नी पर, तो डॉक्टर शाइस्ता भी है, डॉक्टर बिल्किस भी है, क्या चाहिए? आइए आइए शाइस्ता, इधर आ जाइए। अच्छा एक्नी का लोगों के कल भी कॉल आ रहे थे, परसों भी कॉल आ रहे थे, आप लोग जहां जहां भी मौजूद हैं, अगर आप लोगों को ये प्रॉब्लम है कि आपकी स्किन पे दाने निकल आते हैं, एक्नी तो यूजली यंगर एज में ज्यादा निकलती है, जो टीन एज में कहते हैं, लेकिन कई लोगों को डिहाइड्रेशन की वजह से दाने निकलते हैं, कई लोगों की स्किन टाइप ऐसी होती है कि एलर्जी हो जाती है, तो वो सब कुछ जो आप सवाल है आपके जहन में रिलेटेड टू पिंपल्स या दाने, वो आज सुन लीजिए, लिख लीजिए, लाइव ऑन एयर भी जा रहा है यूट्यूब से और बाद में भी देख सकते हैं जी। एंड दिस सेगमेंट इज ब्रॉट टू यू बाय नेचुरलाइज, जो कि डॉक्टर बिल्किस का ब्रांड है, उसके प्रोडक्ट्स, हमारे जो एक्नी रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं वो सामने भी रखे हुए हैं। अब बताइए डॉक्टर बिल्किस साहब। जी ठीक है, और आपको जो एक्नी रिलेटेड प्रॉब्लम की जो प्रोडक्ट्स चाहिए तो आप मेरे फेसबुक पेज पर नेचुरलाइज पर डॉक्टर बिल्किस ऑफिशियल पर जाकर ले सकते हैं, खरीद सकते हैं। ठीक है, अच्छा अब एक्नी की बहुत सारी टाइप्स होती हैं। अब जो मतलब कि एक स्ट्रेस
एक्नी भी होती है, बाद लोगों को एग्जाम्स में एक्नी आ जाती, पिंपल्स आ जाते, परेशानी की हालत, सर में खुश्की हो तो आ जाती, स्किन ड्राई हो जाती, डिहाइड्रेटेड हो जाती है तो एक्नी आ जाती। तो देखिए, जब तक आप इसको इंटरनल ट्रीट नहीं करेंगे, आप कितनी भी चीज़ें लगाएंगे, फॉर द टाइम बिंग आपकी एक्नी बैठ जाएगी, लेकिन अगर आप इंटरनली इसको ट्रीट करेंगे तो ये 3 से 6 महीने में ख़त्म हो जाएगी। ओके, इसके लिए 2 बूटियाँ हैं बहुत ज़बरदस्त हैं। बूटियाँ, हाँ, एक है सुमलो बूटी, इसको होम्योपैथिक में कहते हैं बर्बरीस, और इसको कहते हैं हुसन की देवी। ओ, ये आपकी बॉडी की देवी, वाह यार, बड़ा नाम है, हुसन की देवी से। हाँ, इसको इसको तशबीह दी जाती है हुसन की देवी से। ये क्या करते हैं, आपकी एक्नी, आपके ब्लड प्यूरिफायर के लिए बहुत ज़बरदस्त है और आसान है। तो आपने जो है ना पिंच जो है थोड़ा सा पानी में उबाल कर, जरा हमें भी तो दिखाए हुसन की देवी कैसी है। नहीं, ये मैं इसी को देख के खुश हो जाऊं, देवता नहीं होता, नहीं देवता नहीं होता, सिर्फ देवी मिलेगी और वो मैं लेके जा रहा हूँ। थैंक यू। जो है वो आपके रमजान में, यार देवी आप खुद हैं हुसन की देवी, खुदा खौफ करे रमजान जो घर पे देवी बैठी है, हुसन का देव जरूर मिल सकता है, यहाँ पे देवता नहीं मिलेगा। एक मिनट, मैं ये चाहता हूँ आप पहले ये भी बताएं कि इसको पीस के यूज कैसे करना है, पाउडर बना के। बता देती हूँ, पीस कर पाउडर बना लें, 1 चुटकी 1 कप दूध में डाल के असर के वक्त लेंगे, ठीक है, आपने खाना है, और इसी को थोड़ा सा एलोवेरा जेल के साथ अफेक्टेड एरिया पे लगा सकते, पूरे चेहरे पे नहीं लगाना, यानी ये जो एलोवेरा जेल है आपकी, इसके साथ मिक्स करें इस बूटी को और आप चेहरे पे लगाएं, लगा सकते, पेस्ट की तरह लगा के छोड़ दें, पूरे चेहरे पे नहीं लगाना, जहाँ एक्नी है वहीं लगाना। अच्छा, दूसरी बूटी जो है सारसा पीला उजबा मगरिबी। कौन सी पीला? सारसा पीला, ये आपकी सपीला, सारसा पीला, सारसा पीला, असल में इनको नाम इतने उस तरह बुटानिकल ऐसे बोलती है यूं करके। हाँ, तो ये उजबा मगरिबी, उजबा मगरिबी, उजबा मगरिबी, और ये रंग गोरा करने की सबसे बेहतरीन बूटी है, सबसे फेवरेट का, आपकी स्किन को जो है ना हाइड्रेट करती है, डिटॉक्स करती है और आपकी एक्नी को खत्म करती है। शायस्ता लगा भी रही, इस तरह नहीं लगाना, यूं तो निशान पड़ रही शायस्ता। इसको आपने जो है ना उबालना है, इतनी सी बूटी को आपने क्या करना है, रात को खोलते गर्म पानी में जो है ना मिट्टी के हांडी में, ये मिट्टी का जो बर्तन होता है उसमें, अच्छा, डाल के ऊपर खोलता गर्म पानी डाल दे, सुबह छान कर पहले आप नीम गर्म पानी पिए 1 कप, उसके बाद छान कर ये वाला पानी पी लीजिए, तो ये आपकी एक्नी, सोराइसिस, एक्जिमा सबके लिए बहुत अच्छा है। और नाम बता, नाम दोबारा, उजबा मगरिबी, उजबा मगरिबी, उजबा मगरिबी। भाई ये मगरिबी, हम तो मशरिकी की तरफ जाते हैं, मगरिबी से याद कर लेना, उजबा से याद कर ले, और मगरिबी वो नाम है, ये बा है, उजबा, उजबा, ठीक है, याद हो गया। ओके, अच्छा, ग्रीन टी भी बहुत अच्छा होता है कि ग्रीन टी उबाल कर छान कर उसमें आपने क्या करना है, लौंग पाउडर पिंच डाल दें। अच्छा, देखिए एक्नी पिंपल पे आपने सिर्फ इफेक्टेड एरिया पे लगाना है, पूरे चेहरे पे भर भर के नहीं लगाना है, क्योंकि इसमें ऐसा होता है कि आपकी एक्नी को ड्राई कर रहा होता है, ऐसा नहीं कि आपकी स्किन भी ड्राई कर दे, इस चीज़ का ख्याल रखना है। आपने लगाना कितना, पहले 10 मिनट के लिए लगाएं, उसके बाद जो है ना आप 1 घंटे तक लगा सकते हैं। क्या मिला है इसमें? इसमें मैंने लॉन्ग का पाउडर, पाउडर, तो लॉन्ग का पाउडर मिला के इसको क्या करना है, बस फेस पे इतने ही मिकदार में या इसमें ज्यादा मिले, कम करके? कम भी नहीं करें आप, रुई की मदद से जहां एक्नी है वहां लगा ये। अच्छा यार, अच्छा एक कॉल शामिल कर लेते हैं जी, कॉल पे कौन है हमारे साथ? अस्सलाम वालेकुम, बहावल नगर से, क्या खुशबू है यार। जी जी फरमाइए, नवेद, नवेद कहाँ से बात कर रही है? नवेद की आवाज़ नवेद, अरे यार नेक्स्ट कॉल ले लेते हैं, आई एम सो सॉरी अगर हमारी आवाज़ जा रही है, आप सवाल यहाँ पे लिखवा दिया करें, क्योंकि कभी कभी हम बात हमें मुकम्मल शादी करेंगे, सवाल पूछ के सवाल हमें लिखवा दें, हम यहाँ पे आपका जवाब ले लेंगे अगर। अच्छा और बताएं, नेक्स्ट टी हो गया, अच्छा सो गुड यार। अच्छा दूसरा है टी ट्री ऑयल, वो भी आप एलोवेरा जेल में मिलाकर रख लें। अच्छा टी ट्री ऑयल किसी और चीज के साथ मिलाकर लगाना चाहिए, एलोवेरा के साथ? एलोवेरा के साथ, देखिए एलोवेरा सूदिंग होता है, आपने एलोवेरा के साथ मिलाकर अगेन जो है ना इफेक्टेड एरिया पे लगाना, पूरे चेहरे पे नहीं लगाना। अच्छा टी ट्री ऑयल का मुझे बताएं, वो तो बहुत ड्राइंग इफेक्ट नहीं करता स्किन के ऊपर? तो हमें एक्नी को ड्राई तो करना है, उसका जो पिंपल के अंदर जो पानी जैसे उसको खत्म करना है, बिल्कुल। हाँ ये अगर पास है, उसको कुछ लोगों में आदत होती है, उनके अगर दाने निकले हैं उसको
पिंच करना शुरू हो जाते हैं, तोड़ना शुरू हो जाते हैं, वो निशान पड़ते हैं ना, बिल्कुल दाग दाग अंदर खड्डे पड़ जाते हैं। उसका क्या इलाज है, दागों का बताइए। अच्छा, जब गड़े पड़ जाए ना, देखिए उसका फिर एस्थेटिक ट्रीटमेंट्स होते हैं। आप जितनी जल्दी एस्थेटिक ट्रीटमेंट्स पे जाएंगे इतना अच्छा है। घर पे आप माश की दाल को पाउडर बना ले, पाउडर बनाकर उसको एक चम्मच एक कप दूध में भिगो के रख दे, तो वो फूल जाएगा, फूल के ऐसे जैसे लेस की तरह हो जाएगा। फिर आपने उसको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज करना है, मगर ये एक्टिव एक्नी पे नहीं करना, याद रखिएगा। सिर्फ ठीक हो गया। शायस्ता मुझे ये बताइए, अगर आपके पास कोई आता है कि ये इतने जबरदस्त इलाज है, ये तो घर में हो जाते हैं सारे, अगर कोई डॉक्टर के पास वर्स्ट केस में आता है, वर्स्ट केस की यार बिल्कुल बर्न हो गया कुछ, तो आपका पहला क्या रिएक्शन, क्या करते हैं उनको, लेजर करते हैं, क्या कराते हैं पहले? देखिए, जो इंगोज नोड्यूलर एक्ने होती है ना, जो लाल लाल मोटे मोटे दाने हैं और जिससे पस निकल रही होती है, एक तो वो उनके लिए एक छोटी सी टिप ये है कि वो हर दूसरे रोज अपना पिलो कवर उस तरह की लड़कियां लड़के जरूर चेंज एक्टिवली वहाँ बैक्टीरिया अमल कर रहे होते हैं। और अगर कोई भी आप ऐसी चीज लगाएंगे जिसमें हल्की सी भी तेजाबियत है, चाहे कोई फल भी लगा लें, तो भी वो आपको दाग दे सकते हैं। तो इसलिए आपको ये डिफ्रेंशिएट करना जरूरी है कि बैक्टीरियल एक्नी कौन सी है, नोड्यूलर एक्नी कौन सी, और कब आपको एंटीबायोटिक लेनी है, कब एग्रेवेट हो जाती है। अच्छा, कुछ पिलो केस का कहा, शायस्ता जी हमारे साथ हैं। सिल्क का पिलो केस होता है, वो कितना अच्छा होता है। अच्छा, सिल्क, सिल्क का पिलो केस अच्छा होता है। ये ले आप लोगों में, आप हमारी ऑडियंस में प्लीज जाके देंगी, ये मुश्क का जोड़ा। अच्छा, है। मैं जरूर दूंगी, लेकिन उससे पहले मैं एक छोटी सी चीज आप दोनों को देना चाहूंगी। अच्छा, मैं आपके लिए लाएं जल्दी से। वाह यार, ये भी ऑन एयर आज हमें गिफ्ट मिल रहा है, ऑडियंस तालियां बजाओ हमारे लिए। आप याद करेंगे अपनी सहरी में मुझे, ये है एसएल नेचुरल्स का, जो प्लांट है यार, ब्यूटीफुल। और ये इंडोर प्लांट है, स्नेक प्लांट इसको कहते हैं। नो नो नो, दिस इज नॉट स्नेक प्लांट। कौन सा है, कौन सा वाला? ये अरीका है, अरीका, अरीका पाम, अरीका पाम। और ये इंडोर है, ये इंडोर है। वेरी नाइस, लवली यार, क्या बात है। सारा टाइम ग्रैनोला मेरा फेवरेट, इसको तो मैं योगर्ट में डाल के, भाई ये फौरन संभालो, छोड़ दे। आलमंड एंड इलायची शरबत बाय एसएल नेचुरल्स, ये बहुत अच्छा है, अपने लिए ऑर्डर करें। और क्या क्या है? वाह यार, बहुत सारी चीजें खानी है ना, स्पेयरमेंट आप बिल्कुल पूछ सकती हैं। ये क्या एक्सपर्ट है यहाँ, स्पेयरमेंट टी है एक्ने के लिए, और एक्ने के लिए भी बहुत अच्छी है। स्लिम, स्लिमर टी, ये स्लिम टी है, ये ग्रीन टी टाइप है, ये डाइजेशन के लिए है। और जितने हार्मोनल प्रॉब्लम है, स्पेयरमेंट टी इस वक्त उसके लिए बहुत अच्छी है। हार्मोनल एक्ने के लिए दो ले ली स्लिम टी, अगले साल देखना। और ये बहुत सारे हमारे सेलिब्रिटीज और हमारे पीनट बटर, और ये मैं अपने पीनट बटर के बारे में आपको एक बार बता दूं कि इसमें कोई भी दूसरा ऑयल शामिल नहीं है, इसमें पीनट ऑयल और इसमें शुगर भी नहीं है। चिया सीड्स हैं, आलू बुखारे की चटनी है। क्या बात है। अगर आपको भी ये सब चीजें चाहिए तो बहुत आसान तरीका है, एसएल नेचुरल से जाके ऑर्डर करें, खरीदें। आप मुझे ये तो खरीदें भैया, शाइस्ता से दोस्ती करें। अच्छा, तालियां बजाइए। अब शाइस्ता ये पकड़िए मुश्क का जोड़ा, ये लीजिए जानान की तरफ से गिफ्ट हैम्पर है, ये स्कार्फ्स हैं जानान। डॉक्टर साहब, ये वही जोड़ा है जो सोनम बाजवा ने पहना था। या अल्लाह, आज ही आपके हाथ में आगे घूम तो आप देना, कहां नहीं आप, मैं कहां सोनम बाजवा वाले, तो आप हैं, ये ले यार। राव्या वो पीछे बेचारा, वो देखो कितना प्यारा उसे पकड़ा यार, यहां कितनी ठंड है। हां बहुत। अच्छा देखिए, ये सोनम बाजवा वाला जोड़ा तो उसे ही मिलेगा जिसकी थोड़ी बहुत शक्ल एहसन से मिलती हो। किधर है, कौन है, कहां आपकी मिलती है? रियली ओके, ये ले लिया। या अल्लाह, तालियां बजा दीजिए उनके लिए। ऐसे खान 20 साल बाद आगे, ये ले जानान का तोहफा, भाई जो तालियां बजाएगा जानान की जान से, आपास की तरफ से, आपास की तरफ से। अच्छा जी, ये लीजिए हमजा कटियोर की तरफ से है गिफ्ट हैम्पर। हमजा कटियोर, ये बच्चे ने क्या लिखा हुआ है, इधर दिखाओ। हमजा कलेक्शन, वो देखें। अरे यार, हमजा की तरफ से ले लीजिए, ये दिखाइए। राबिया, अनम और एहसन खान रमजान, पाकिस्तान की शान। इस बच्चे के लिए जोरदार तालियां बजाइए यार। इतने ब्रिलियंट परफ्यूम्स हैं यार। अच्छा, मैं एक तोहफा, वेरी स्पेशल यार, अच्छा वाला तोहफा देना मुझे कोई। मैंने एक सवाल पूछना है, जो मुझे बताएगा, क्या बताएगा, ये भी दे दे, जो मुझे बताएगा कि डॉक्टर साहिबा के कराची में क्लिनिक्स कहाँ कहाँ हैं, उनको मैं ज्यादा तहाइफ दूंगी।
बताएं बताएं इनको दे भाई, कहाँ कहाँ बताएं? डॉक्टर शाइस्ता का क्लिनिक नाजाबाद में है, तारिक रोड में है और डिफेंस में है, लाहौर में इनका बनता है। ये ले भाई, ये बन गया। इस्लामाबाद में, रियाद में। अब छह हो गए, दुबई और रियाद में छह हो गए। क्या बात है जी, क्या चाहिए आपको? ये ले लीजिए, अल्फता का गिफ्ट हैंपर लीजिए, ये आप रख लीजिए। क्या अच्छा जी, पैंपर किसको चाहिए? किसका किसका बेबी छोड़ रहा है? आप अपने घर ले जाएं, आपके हैं अभी। मैंने तो पहले ही बोला है मुझे 6 महीने का 8 महीने का स्टॉक दो यार। किसी का छोटा है या होने वाला है तो हाथ उठाएं। गिर ना, इसको आ जाएंगे चेक करें ना रबिया, क्या बच्चा चेक कर लिखी है? नहीं आ जाएंगे, नहीं आएंगे। ये लाइए जी। अच्छा भाई, लाल जोड़ा किसने पहना है? लाल जोड़ा ये बैठी हुई है, जानान मिल गया। इन्होंने भी लाल जोड़ा पहना, इनके बच्चे नहीं पहना। ये लो भाई, रूह अफजा लाल जोड़ा। अच्छा जी, SBG की तरफ से ये आप रख लीजिए, SBG की तरफ से ये आप रख लीजिए। किसका बेबी और छोटा? किसी का नहीं है, किसी को ऐसे चाहिए? नहीं, आप रख लें खुद। यार मैं लेके जाऊं, किसी को चाहिए? वो पीछे, आपको चाहिए? आप किसको देंगे? किसको? छोटे भांजे को देंगे। ठीक है, थैंक यू बेटा। अच्छा शाइस्ता, गिफ्ट हैंपर दीजिए। ये शाइस्ता, आप इधर प्लीज आ जाइए। आप खाली हाथ नहीं। ये मेहरान की तरफ से आपके लिए ये स्पेशल गिफ्ट हैम्पर है। बहुत शुक्रिया मेहरान, मेहरान स्पाइसेस, मेहरान स्पाइसेस, थैंक यू। घर जाएं, खाने बनाएं इनके मसालों से और खाने बनवाएं और सही बोला करें ना, खुद बनाएं, सच बोला करें। ठीक है, आपको पता है शाइस्ता बनवाती हैं सिर्फ खाने और आराम से। हाँ ये बात अच्छी की है। सही उर्दू, हमें बुलाएं। शाह साहब, आप ब्रेक पे, आप ब्रेक लेंगी रमजान पाकिस्तान। मैं इजाजत लूंगी। अच्छा एक काम करते हैं, ब्रेक तो पे हम बाद में लेंगे, ब्रेक पहले हम आजान सुन लेते हैं। ठीक है, असर की आजान का वक्त। बिल्कुल जी, कराची उस मसाफात में आजान असर का वक्त हुआ है, आप सब पे लाजिम है। इंतहाई अदब व एहतराम से आजान सुनिए, आजान का जवाब दीजिए, ये हम रोज बात करते हैं, और उसके साथ साथ नमाज भी अदा कीजिए। बिस्मिल्लाह। अल्लाह हु अकबर, अल्लाह हु अकबर, अकबर अकबर, अल्लाह हु अकबर, अल्लाह हु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد آمين يا رب العالمين جزاك الله بہت شکریہ تو جناب ہمارے ساتھ عمران الحق کلیانوی صاحب موجود ہیں عمران بھائی ایک تو ایک دفعہ پھر ایک مرتبہ پھر آپ کو ویلکم کہیں گے آڈینس سے میں ضرور کہنا چاہتا ہوں اگر کوئی ایسا سوال کوئی وظیفہ اگر آپ لوگ لینا چاہتے ہیں کوئی چیز پوچھنا چاہتے ہیں تو عمران بھائی یہاں موجود ہیں عمران بھائی آپ کے لیے ایک کوئسچن جو بہت زیادہ ہمیشہ آتا رہتا ہے ایک تو رسک کی تنگی کے لیے لوگ پوچھتے ہیں جاب کے لیے لوگ اکثر پوچھتے ہیں اور اب بہت سی بچیاں جو رشتوں کی وجہ سے پریشان ہوتی ہیں وہ بھی آپ سے سوال کرتی ہے اکثر تو میرے پاس بہت بار بار یہ سوال آتا ہے کہ کاروبار
میں برکت ہو, کاروبار جو فلرش کرے, یعنی کاروبار چلے زیادہ سے زیادہ, اس کے لیے کوئی دعا بتا دیجیے, لوگ سننا چاہتے ہیں پلیز. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک چھوٹی سی دعا میں اس کے لیے بھی بتاتے چلوں, جب ایکنی کی بھی بات ہو رہی تھی, چہرے پہ دانے نکل جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو عموماً اس کے بارے میں سب بڑے کانشیس ہوتے ہیں. تو سورہ بقرہ کی ایک آیت ہے, آیت نمبر 71, مسلمۃ اللاشیت فیہا, سورہ بقرہ آیت نمبر 71. اور اس کے ساتھ ایک تھوڑا سا ٹوٹکا ہی بتا دوں کہ ناریل کا جو پانی ہوتا ہے اس کے کیوبس بنا لیں اور اس کے اوپر اس آیت کو 313 بار پڑھ کے پانی کو جما دیں کوکونٹ واٹر پہ, ہاں کوکونٹ واٹر پہ, اور پھر اس کا آپ جو ہے نا انٹیک بھی کر سکتے ہیں, پی بھی سکتے ہیں, اور اس میں چہرے پہ اس کا ٹکور بھی کرنے وقتاً فوقتاً. تو آیت نمبر 71 مسلمۃ اللہ بقرہ کی ہے, سورہ بقرہ آیت نمبر 71. اچھا ایک آپ نے کل بھی بتائی تھی جس میں یا جمیل و اللہ کی جو صرف جو لفظ اللہ کا وہ نام بھی آ رہا تھا, وہ بھی دوبارہ بتا دیجیے. وہ بھی دوبارہ بتایا تھا, اس وقت ہر کوئی چاہ رہا تھا کہ جی میں جوان ہوں جاؤں, میں نے بتایا تھا نا بڑی پیاری دعا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس صحابی کو بتائی تھی, تو 100 سال کی عمر میں بالکل ینگ اور فٹ نظر آتے تھے, بڑا خوبصورت نظر آتے تھے, اور بال بھی ان کے بلیک تھے. اس طرح بہت ساری دعا کی خصوصیت آتی ہے. پھر سن لیجیے, اللہم جملنی و ادم جمالی, اللہم جملنی و ادم جمالی. تو اس کا مطلب ہے کہ اللہم جملنی, کہ اللہ مجھے خوبصورت بنا دیجیے, وہ ادم جمالی, میرے جمال کو میری خوبصورتی کو کنٹینیو رکھے, یعنی اس میں دائمی وہ حسن مجھے عطا فرما دیجیے, تو اس کی برکت سے وہ تقویل جمیل ہے. باقی رزق روزی میں برکت کے لیے جو کھانے کی دعا بسم اللہ وعلی برکت اللہ, اس کا خوب ورد رکھا کریں, کم از کم کھانے سے پہلے نہیں تو ہر وقت پڑھ سکتے ہیں, ہر وقت پڑھیں بسم اللہ وعلی برکت اللہ, تو اس سے پیسوں میں, کھانے میں, رزق میں, خوشیوں میں برکت ہوگی. اور جو نعمت آپ کو ملی ہوئی ہے نا, شاپنگ کرنے جائیں آئیں. میری ایک وائف کی مرحومہ اللہ اس کی جنت نصیب فرمائے, بڑی اچھی عادت تھی کہ اگر وہ 2 سوٹ بھی لے کر آتی تھی نا, تو کم از کم بھی 10 رکعت شکرانے کے نفل ادا کرتی تھی. مست تھا ان کا, کیا چپلیں لائیں, پرس لائیں, تو یہ خواتین, یہ تو 10 تو کم شکرانے کے تھے, باقی کوئی بڑی چیز ہوتی تھی 100 رکعت نفل پڑھ لیے, 200 پڑھ لیے. تو یہ چیزیں شکرانے کے ہمیں ہونی چاہیے. ہم ہر روز جو ناشکری کرتے ہیں کہ بڑے کرائسز ہیں, پریشانی ہے, تو شکر کرنا سیکھیں, انشاءاللہ بہت نعمتوں میں اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے, بالکل سے عمران بھائی, بہت خوب. ایک سوال جلدی سے ہم سوال لیں گے, بریک سے واپس آ کر اس کا جواب لیں گے. کون سوال کرنا چاہ رہی ہے آڈینس میں سے؟ جی پوچھیے جلدی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ میرا چھوٹا بیٹا ہے, حفظ کر رہا ہے, لیکن جب سے حفظ کرنا شروع کر رہا ہے تو ان کے بہت طبیعت خراب رہتی ہے. بیٹا آپ کھڑے ہو جائیں ذرا, کھڑے ہو. عمران بھائی یہ ان کا بیٹا ہے, وہ کہہ رہی ہے. کیا عمر ہے ان کی؟ 9 سال. جی آپ نے وہاں جس مدرسے میں جاتے ہیں ان کا, یہ خوش ہے وہاں پہ جو پڑھاتے ہیں ان کو, ان کے ساتھ معاملات اچھے ہیں؟ آپ پلیز ضرور چیک کیجیے گا کہ بچے کی طبیعت کیوں خراب ہوتی ہے. عمران بھائی کچھ بتائیں گے ان کو, پھر ہم بریک پہ جائیں گے. پہلے سینے میں درد ہوتا تھا, پھر معدے پر ہوا, اور اب پیٹ میں رہتا ہے. جی عموماً جی ہاں, جو بچے حفظ کر رہے ہوتے ہیں نظر ہی بہت لگتی ہے, ٹھیک ہے, اور ایسے بچوں پر عموماً شیطانی اثرات, جھپیٹا جس کو ہم کہتے ہیں نا, وہ بھی بڑا پریشر ڈالتے ہیں تاکہ پڑھائی اس کی انکمپلیٹ رہے. تو بہرحال ان کے لیے آپ کوشش کیجئے کہ ایک تو سورہ الم نشرح لگا صدرک پوری, یہ حفظ میں ذہن تیز ہونے کے لیے بھی, باقی جو ان پہ دباؤ آتا ہے سر میں درد, سینے میں درد وغیرہ جو بھی آتا ہے, تو سورہ الم نشرح لگا صدرک ووضعنا عنک وزرک, یہ پوری سورت کو جب یہ پڑھنے جائیں تو 7 مرتبہ ان پہ دم کر دیا کیجئے, پانی بھی دم کر کے پلا کیجئے, تو انشاءاللہ ان کی طبیعت اچھی رہے گی. اور کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس لے کر ضرور چیک اپ ضروری ہے. بہت شکریہ, خدا نہ خواستہ کوئی اور. بالکل ایک بریک کی طرف بڑھیں گے. میں شائستہ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, شائستہ تھینک یو سو مچ. بلکیس صاحبہ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, اور میرا سون رابعہ آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ نے بالکل صحیح کہا, ڈاکٹر کے پاس بھی, اور آپ کا وظیفہ بھی ضرور کریں. مجھے وہ بچے, آپ کو نا مجھے بچہ لگتا ہے گیسٹرائٹس کا پرابلم ہے, آپ اس کو کسی ڈاکٹر کو ضرور دکھائیے. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے جناب, شائستہ پلیز آپ بریک لیجیے. آپ بریک لیجیے. نہیں آپ کا شکریہ, آپ کا آنے کا بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ آئے ہیں, تو بریک پہ جائیں. اوکے جی. سو پیارے پاکستان, رمضان پاکستان میں اس وقت ایک بریک کا ٹائم ہے, ہم بولیں گے اور اس کے بعد ہماری یہ خوبصورت نشریات چلتی رہیں گی. ایک بریک. اپنے گھروں میں ہمیں کھلا ضرور رکھیے, کیونکہ ہم ہیں تو پاکستان ہے. آپ کو پتہ چلتا ہے کہ پی ٹی وی آپ کے گھر میں آ رہا ہے. تھینک یو, بہت شکریہ. تھینک یو شائستہ, تھینک یو. Thank you.
نبی صلی جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ محبوب کی محفل کو محبوب سجا عظمت تو ذرا دیکھو
चाहते हैं महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। बहुत खूब सिद्दीक इस्माइल साहब, बहुत खूब, जज़ाकअल्लाह, खुश रहिए, सलामत रहिए। बहुत शुक्रिया। हमारे पैनल पे आज मौजूद हैं डॉक्टर अहमद कादरी भाई। अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह हसन भाई, मजाजे गिरामी, सब खैरियत। अल्लाह का बड़ा करम, आप खैरियत से जनाब? अल्लाह का करम। इमरानुल हक कल्याणवी साहब एक मरतबा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और हमारी बहुत ज़बरदस्त स्कॉलर हैं, बहुत अच्छे अंदाज में, बहुत प्यारे अंदाज में हम सबको समझाती हैं, जुनैरा अंबर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आज का 10 रमज़ान का ये जो दिन है, इसको ख़ास तौर पे बीबी खतीजा के हवाले से, इसका इसमें हमेशा हम जिक्र करते हैं, उनके विसाल का दिन भी है और उसके साथ साथ उनसे हमें किस तरह से रहनुमाई लेनी है ये भी हम सीखते हैं। ख़वातीन की क्योंकि बात करते हैं तो जुनैरा साहब आपसे मैं आगाज़ करना चाहूँगा कि बीबी खतीजा से हमें क्या कुछ सीखना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ी जो बात है और मैं समझती हूँ कि रहती दुनिया तक रिकॉर्ड पर रहेगी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दावत थी, दावत तबलीग, जब आपने ऐलान नबूवत फरमाया, जब आपने 40 बरस की उम्र में ये बयान फरमाया, ऐलान फरमाया कि अल्लाह का रसूल हूँ, तो सबसे पहले इस बड़े नज़रिए की यानी एक इनकलाबी नज़रिए की तस्दीक करने वाली, दूरंदेश और अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ से जिन पर ये रहमत हुई, वो हस्ती खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा। वाह वाह। और कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं ना कि जिसके लिए अल्लाह भलाई का इरादा फरमाते हैं उसे दीन की समझ बूझ अता फरमा देते हैं। तो इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि जिस वक्त, जिस मौके पर, जिस दौर में खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर बगैर किसी शक व शुबे के, यानी मौरखीन लिखते हैं कि वो तो पहले से ही कायल थी, वो पहले से ही जानती थी तौहीद को भी जानती थी और मकाम मुस्तफ़ा को भी पहचानती थी, लेकिन खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये खुदैजा मेरी वो जौजा हैं कि जब लोगों ने मेरा इनकार किया तो इन्होंने मेरी तस्दीक की, जब लोगों ने अपने माल को मुझसे रोका तो इन्होंने अपना माल मुझ पर यानी दीन की खातिर कुर्बान कर दिया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुफ्तगू फरमा रहे हैं तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते हैं और फरमाते हैं कि आपकी ये जो जौजा हैं आसमानों पर से फरिश्ते इन्हें सलाम कहते हैं। तो हर घड़ी, हर तकलीफ में, हर मुश्किल में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने वाली, आप देखिए पूरा मुआशरा मुखालिफ है, खुद भी माशाल्लाह साहिब हैसियत थी, तो शेब अबी तालिब की भी अगर आप मिसाल ले लें कि जब सोशल बॉयकॉट किया गया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर कदम पर रफ़ीक रहीं। और आप फरमाते हैं कि खुदैजा वो हैं कि जब लोगों से इज़ा पहुँचाई जाती थी, जब मेरे दिल को दुखाया जाता था तो ये उनकी तकलीफ़ को यानी उनकी जो ईज़ा देने वाली बातें हैं उनको इस तरह से मेरे सामने बयान करती थी कि वो पहाड़ जैसा दुख राई के दाने के बराबर हो जाता। वाह वाह वाह। तो ये एक औरत की क्या क्वालिटीज़, एक खातून की, एक वाइफ की जो क्वालिटीज़ होनी चाहिए वो सामने नज़र आती हैं। इतना ट्रस्ट था उनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, पहली नमाज पढ़ने वाली खातून खुदैजा बिन्त कुबरा सलाम। इमरान भाई, आप ये रिश्ता इज़दवाज जो है ये एक अल्लाह ने इसको इतना ही खूबसूरत रिश्ता मियाँ और बीवी का बनाया है, लेकिन आजकल हम देखते हैं कि हम अपने जो हमारे आइकॉन्स हैं जिनसे हमें सीखना चाहिए, जो हमारे रोल मॉडल्स होने चाहिए, हम उनसे कुछ सीखते नहीं हैं और दुनियावी तौर पे हम बहुत फिलोसोफर्स को और लोगों को फॉलो करके उल्टी सीधी कंफ्यूजन में पड़े हुए हैं, क्या कहेंगे आप इसके बारे में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का तज़किरा हुआ, ये उम्मातुल मोमिनीन में सबसे पहली उम्मुल मोमिनीन है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुहतरमा है। तस्करा तो डॉक्टर साहिबा ने बहुत तफसील कर दिया, और जो आपने जोजैन के ताल्लुक के हवाले से मुझे बात कही तो इसके हवाले से मैं इनके रिश्ते मुकद्दस का जिक्र करता हूँ कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अकवाल तो हम लोग बसावकात कोट कर रहे होते हैं, शौहर खासतौर पर बीवियों को कि जी औरत टेढ़ी पसली से बनी हुई है, इसको सीधा करो तो टूट जाएगी, ये आम जो कहावतें मशहूर हैं हमारे बहुत सारी कि वो तो पैर की जूती की तरह होती है, बदल लो, इस तरह के लोग वो करते हैं। लेकिन जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी को रिस्पेक्ट और अहमियत दी है ना, अगर वो अहादीस को जमा करके पढ़ा जाए
तो इंसान जो ना वो बिल्कुल समझे एक इतना उसको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी के साथ मोहब्बत का ताल्लुक बताया है कि सबसे पहले मिसाल मैं इसी वाक़े से दूँ कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शरीक हयात हैं, तो देखिए जो आसमान से सबसे पहले वही नाज़िल हुई इक़्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, उस वही का आपने पहले किसी और से प्रचार नहीं किया, सबसे पहले अपनी ज़ौजा मुहतरमा हज़रत सय्यदा खदीजतुल कुबरा को ये वही का बताया कि इस तरह वही आई है। एक तो हम जो बीवी को समझते हैं कि जी कम अकल है इससे कोई राज शेयर नहीं करना चाहिए, वहाँ से पता लगता है कि नहीं बीवी ट्रस्टवर्दी है, भरोसा किया जा सकता है। अल्लाह की इतनी बड़ी अमानत जो हज़ार हाँ साल से जिसका इंतज़ार हो रहा था, उस अमानत की सबसे पहले ज़मीन पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अगर किसी को रिसीव करने वाली बनाया तो खातून है, खातून में बीवी जिसका इंतज़ार हज़ारों साल से, बहुत अच्छी बात। तो बहुत भारी अमानत थी जो आपने सबसे पहले उनको देनी शुरू की, तो एक बात तो ये। दूसरी उम्मुल मसाकीन ही मशहूर हैं बहुत ज़्यादा, ये वो वेलफेयर वाले काम करना इनका पूरा मशगला था, और मलिकतुल अरब मशहूर थी कि अल्लाह पाक ने इनको इतना अता फरमाया था कि अरब में इनके तजारत के चर्चे थे। तो इसी वजह से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो जब तक ये आपकी हयात थी तो आपने इनके होते हुए किसी और से अक्त और निकाह नहीं फरमाया, इनके विसाल के बाद आपने इनके साल को आमुल हज़्म करार दिया, और आखिर वक्त तक हमेशा आप इनको खैर के साथ याद रखते थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मुझे इन पर रश्क आता था कि आप हमेशा इनका तस्करा खैर करते थे, जब भी कभी कोई बकरी ज़िबा की तो लाजमी इनके दोस्तों को गोश्त भिजवाते थे, इतनी आपको वफादारी थी इनसे। बहुत खूब जी। डॉक्टर अहमद कादरी भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद भाई, ये तो जिक्र खैर तो रहेगा हज़रत खदीजा का, इसके साथ साथ आज एक बहुत ख़ास दिन भी है कि 17 साल का एक नौजवान किस तरह सिंध में दाखिल हुआ और फिर यहाँ पे दीन इस्लाम को दाखिल उसने किया, क्या कहेंगे आप, ज़रा बयान फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाइमन अबद आला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम या रब बिल मुस्तफा बल्लिग मक़ासिदना वक्त लना मा मदा आया वासिअल करमी। कुरान करीम फरमाता है और हर एक मुसलमान पर यह फ़र्ज़ है, व तआवनू अलल बिर्र व तक़्वा, जो खैर के काम है अच्छाई के काम है उसमें एक दूसरे से तआवुन करो। तआवुन, ठीक है। बिलकती सिसकती इंसानियत इस सिंध के अंदर इस ज़मीन पर जो मामलात ज़िंदगी थे और जिस तरीके से इंसानियत के साथ मजाक हो रहा था और जिस तरीके से यहाँ की आवाज़ उन लोगों के पास पहुँची जिन्हें कलमे तैयबा के रिश्ते के साथ मुंसलिक करके कहा गया कि हमारी अगर आज तो मदद नहीं करोगे तो फिर कौन करेगा, कौन करेगा, दाद रसी के लिए कौन आएगा। तो ये सिंध की ये आवाज़ थी, तो ये सिंध की आवाज़ नहीं थी, ये मिल्लत इस्लामिया की आवाज़ थी, वाह वाह वाह, और दीन के रिश्ते की आवाज़ थी। और जब ये आवाज़ मोहम्मद बिन कासिम तक पहुँची तो उसमें कहीं दुनियावी एतबार से किसी ज़मीन को फतह करने का इरादा नहीं था, बल्कि लब्बैक का इरादा था कि लब्बैक और सादैक के मामले थे कि अल्लाह ने ए मोहम्मद बिन कासिम तेरे मुकद्दर में ये लिख दिया कि सिंध में तू मेरा पैगाम ले जा, और ये पैगाम हो उदखुलू फिसिल में काफा, के लोगों तक मुकम्मल दीन में शामिल होने का पैगाम पहुंचा दो। और ये जब पैगाम पहुंचा मोहम्मद बिन कासिम का, तो ये पैगाम असल में दो कौमी नज़रिया था, जिसकी वजह से सिंध में लोगों ने ये देखा कि मुसलमान फातेह की हैसियत से नहीं गए, मक्के में मेरा ताजदार मोहम्मद मुस्तफ़ा जब दाखिल होता है तो सलाम उस ज़ात अक़दस पर कि उनकी गर्दन झुकी हुई है, आंखों से आंसू बह रहे हैं और अल्लाह की हमदो सना हो रही है। और यहाँ पर मोहम्मद बिन कासिम जब आ रहे हैं तो वो किसी की ज़मीन पर, किसी के हवेली पर, किसी के पैसे पर या किसी के ज़ातियात पर हमला नहीं कर रहे, बल्कि वो तो ये कहते हैं कि मैं दीन इस्लाम का पैगाम लेकर आया हूँ, और यहाँ लोगों सुन लो कि जब मैं वापस जाऊँगा तब भी इस पैगाम को याद रखना। तो ये बाबुल इस्लाम जिसको कहते हैं, तो ये माजी में ये सिंध अरब से मुंसलिक था और इसमें बाकायदा तिजारत के लिए लोग आया करते थे, और जब मोहम्मद बिन कासिम वापस जा रहे हैं तो अपने अखलाक का, अपने किरदार का, तखल्लकू बे अखलाकिल्लाह, कि अपने अंदर अल्लाह का अखलाक पैदा करो। तो ये 17 साल का नौजवान अल्लाह के अखलाक को इस तरह से यहाँ पर गामजन करता है और पहुँचाता है कि लोग आंसुओं से ज़ारो क़तार रो रहे हैं। तो ये सिंध जो बाबुल इस्लाम है, इसका असर मोहम्मद बिन कासिम का बाद में क्या हुआ कि जब पाकिस्तान बनने की तहरीक चली है तो ये पाकिस्तान जो बना है, ये सिंध असम्बली पाकिस्तान बनने से पहले पाकिस्तान के दो कौमी नज़रिए को और मुस्लिम लीग के उस फिक्री रवैये को न सिर्फ ये कि अपने दिलो जान से तस्लीम करती है, बल्कि ये कहती है कि इस खित्ते में पाकिस्तान इसलिए बनना चाहिए कि इस ज़मीन में ईमान व कुफ्र की बुनियाद पर दो कौमें आबाद हैं, लिहाजा मुसलमान
पाकिस्तान इसलिए चाहते हैं ताकि अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम के मुताबिक इस वतन अजीज़ पाकिस्तान में मिल्लत इस्लामिया की खिदमत कर सकें। बहुत खूब, बहुत अच्छा अंदाज़। डॉक्टर साहब, मेरी नज़र से एक वाक़या गुजरा जो मैं यहाँ पर ज़रूर शेयर करना चाहता हूँ। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ़ गए दीन इस्लाम की बात करने के लिए, वहाँ पर लोगों ने पत्थर बरसाए और बच्चे उनके पीछे लग गए और वहाँ पर बहुत बुरा सलूक किया गया, यहाँ तक कि आपके सर मुबारक से खून निकला और नालैन तक खून भी गया, और ये वाक़या हमारे सामने आता है। तो जब फ़रिश्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया ये कहने के लिए कि मैं, अगर आप हुक्म करें तो हम इस बस्ती को तबाह बर्बाद कर दें, आका ने कहा कि नहीं, मैं इनकी हिदायत की दुआ करता हूँ और इनकी नस्लों में मैं देखता हूँ कि कोई ऐसा शख्स जो अल्लाह वहदहु ला शरीक को मानने वाला और मुझे मानने वाला होगा। तो ये जो जिनका जिक्र आप कर रहे हैं ये उन्हीं उसी कबीले से उनका ताल्लुक़ है। तो मेरी नज़र से जब ये वाक़या गुजरा तो मैंने सोचा कितने सालों बाद ये ऐसी शख्सियत यहाँ पे आके इतना बड़ा कारनामा किया। तो आका की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र देखिए कि वो किस तरह चुन रहे हैं लोगों को कि इनको नुकसान नहीं पहुँचाना या इनके लिए हिदायत की दुआ की, तो वो दुआ का असर अभी तक जारी है। एक बात अहसन भाई मैं करता चलूँ कि नबी जी असल में खुद नहीं होता, नबी तो रब की तरफ से बनाकर भेजा जाता है। बेशक बेशक। और नबी के माने यही होते हैं कि वो बतलाए जो अल्लाह कह रहा है। वाह वाह वाह। और वमा यंतिको अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयू युहा, कि नबी आप कुछ नहीं फरमाते, जो कुछ हम आपके ज़बान फैज़ तर्जुमान से अदा करवाते हैं आप तो हमारा कहा हुआ कर रहे हैं। वाह वाह वाह। तो ये सिंध में इस्लाम हो या कायनात के किसी खत्ते में इस्लाम जाए, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ही बतलाया कि ऐसे होना है और ये होगा। बिल्कुल सही है। ज़ुनैरा साहब, चूँकि बीबी खदीजा का जिक्र खैर जारी है और मैं चाहता हूँ कि उन्हीं के जिक्र से हम इस महफिल को मुनव्वर भी करें। एक ख़ानदान में अपनी औलाद के हवाले से जब हम देखते हैं, अपने शोहर के हवाले से देखते हैं, जब कारोबार के हवाले से देखते हैं, एक बिजनेस वुमन कहा जाता है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को, और एक ऐसी आजकल के ज़माने में आप देखिए जब ख़वातीन कहती हैं हमें काम करना है या हमें कारोबार करना है, तो अक्सर और बेशतर लोग उनको ये कहते हैं कि एक तो आपको इजाज़त नहीं मिलेगी, दूसरा उनको कमतर समझ के धुतकार भी दिया जाता है और मौक़े फराहम नहीं किए। जो हमारे माशरे में एक रूटीन बन गई है कि औरत को मौका नहीं दिया जाता है, इसके बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए बहुत से मसाइल ऐसे हैं, जैसे अल्लाह सुब्हानहु ताला ने, ज़ाहिर है वो खालिक हैं और बेहतरीन खालिक हैं, बेशक हर तरह से खल्क करना जानते हैं, एक मर्द और एक औरत अल्लाह की मखलूक, जिसकी जो सलाहियतें थीं वो टास्क उसको दिए। हम एक टीम वर्क करते हैं तो हम देखते हैं कि किस में क्या स्किल्स हैं, और अच्छा लीड करने वाला वो होता है जो हर शख्स की जिम्मेदारी उसकी सलाहियत के एतबार से दे। मर्द की जो एनर्जी लेवल है उसके लिए, उसको टफ काम करने की, हार्ड वर्किंग फिजिकली, वो मर्द बाहर के काम करे, ख्वातीन का जो मिजाज है उसके मुताबिक घर पर जो उनकी जिम्मेदारियां हैं, खानदान की इमोशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी ज्यादा है ख्वातीन की। और जाहिर है कि देखिए मैं बात, ये बहुत अहम आपने सवाल कर दिया और आपका टाइम बिल्कुल इसके काबिल नहीं है। नहीं नहीं, आप जवाब दीजिए। मसला ये है कि देखिए दोनों स्ट्रेस में होंगे तो कंसोल कौन करेगा? अब आप घर में कभी काम करती हूँ ना, जब मैं घर जाती हूँ तो मुझे खाना भी पकाना पड़े, मैं सोचती हूँ काश मैं मर्द होती हूँ, मेरी एक बीवी घर पर खाना पका के बैठी हूँ। अच्छा। तो मैं सुभान अल्लाह कहती हूँ अल्लाह के निज़ाम पर। मसला ये है कि ये डिविजन्स हैं कि कौन अच्छा कर सकता है। यहाँ से ये नतीजा निकाल लेना कि ये औरत पर हराम है बाहर का काम करना, हाँ, ये बात वो गलत है। सही, जहाँ ज़रूरत है ख़वातीन कर सकती हैं काम तो करें। हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैह का ये कि उनके वालिद वफात पा गए तो अपने वालिद का बड़ा बिज़नेस था, वो उन्होंने संभाला, ख़वातीन बिज़नेस भी संभाल सकती हैं अगर मौका होता है तो। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि देखिए खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैह की दूरंदेशी, एक औरत के बारे में जो भी इमेज है, आप लिटरेचर को मत देखिए, कुरान और सुन्नत को देखें, सीरत मुताहरा को देखें कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बच्चे की अव्वलीन दरसगाह उसका इंस्टीट्यूशन, बच्चा कौन है? एक इंसान है, आगे फ्यूचर में उसका कंट्रीब्यूशन है, उसकी ट्रेनिंग किसके जिम्मे लगा दी? माँ के। मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं हमेशा अर्ज करती हूँ कि बच्चे का ब्रेन 60-70% माँ की तरह होता है, तो जो मर्द नालायक है उन्हें चाहिए कि जहीन औरतों से शादी करें ताकि आगे उनकी नस्ल जहीन हो। अच्छा, बड़ी अच्छी बात। दूसरी बात यहाँ पर ये कि अल्लाह सुबहानहु ताला ने ऐसा निज़ाम बनाया कि औरत का राइट और लेफ्ट दोनों साइड के ब्रेन्स काम करते हैं,
ठीक है, मर्द के दोनों साइड के ब्रेन काम नहीं करते। ठीक है, अब तारीख में आप देखें कि जो मुशीर की हैसियत है, आज भी कोई किसी भी ओहदे पर हो, बादशाह हो, वजीर आजम हो, प्रेसिडेंट हो, वो खुद डिसीजन नहीं लेता, मुशीर गाइड करते हैं। तो औरत मुशीर थी, घर बैठ के मशवरा देती थी। ठीक है, जितनी जंगे हारी गई तो औरत के मशवरों से हारी गई, और जितनी जीती गई तो औरत के पीछे जीती गई। अच्छा, आप हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, मैं किसी एक जंग को पॉइंट आउट नहीं कर रही आज तक के लिए, तो कोई ना कोई मोटिव जो थी वो खातून थी। तो अल्लाह सुबहाना उतारा ने खवातीन को बहुत सी सलाहियतें अता की हैं, अब वो खवातीन खुद ना पहचाने, ठीक है, या मर्द एक्सेप्ट ना करे, तो ये गलत बात है, लेकिन औरत को जानना चाहिए। और जन्नतु तहता अक्दामिल उम्महाती, फरमा दिया कि जन्नत माओं के कदमों तले है, बेशक। तो एक माँ जैसी परवरिश करेगी पूरा का पूरा खानदान, नस्लें सिद्दीक इस्माइल साहब बिल्कुल की जाने बढ़ेंगे। मैं डॉक्टर साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, मैं चाहूंगा आप अपने कुछ बात कीजिए, आप जो कहना चाह रहे हैं। मैं सिर्फ हसन भाई ये बात कहना चाह रहा था कि जनाब खुदैजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़ाते गिरामी वो है कि जिनके लिए अल्लाह तबारक व तआला का सलाम आया, और हज़रत जिब्रील ने भी सलाम अर्ज़ किया। और जो हदीस है उस हदीस में यह है कि मोतियों का महल तैयार किया गया इनके लिए, जिसमें ये खुशी खुशी रहेंगी। फिर हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो रिफाकत है, और जो हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वरका बिन नौफिल की तरफ जाना और वही की तस्दीक, और फिर असल में हज़रत रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो जुमला जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो हमारी उम्मुल मोमिनीन है, ये फरमाना कि मुझे सबसे ज़्यादा मोहब्बत अगर है तो वो हज़रत खदीजा या खुदैजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से है, इसलिए कि इन्होंने जिस तरीके से मेरी रिफाक़त में साथ दिया वो अपनी मिसाल आप है। और फिर सबसे बड़ी बात, एक जुमला कहकर बात ख़त्म करूँगा कि हुज़ूर सरवर किश्वर रिसालत की साहिबजादी हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा जी, जिनके शौहर के लिए फ़िदिया देना था अबुल आस बिन रबी, तो उसमें जो फ़िदिया गया उस फ़िदिये में एक हार था, वो हार जो था वो था जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने उनकी शादी के मौके पर दिया था। तो हुज़ूर के सामने जब वो पेश हुआ फ़िदिये के, तो हुज़ूर की आंखों में आंसू आ गए और रिक्क़त हुई, कहा कि ये वो हार है जो खदीजा ने दिया है, वाह वाह वाह, तो क्या मैं इसको फ़िदिये में दे दूँ या क्या। तो कहा सरकार मदीना सल्लम आप जिस तरह चाहें। तो लोगों ने देखा कि क्या मोहब्बत अपनी बीवी के साथ है कि जो हार दिया, तो सिर्फ अगर हार से ये मोहब्बत है तो आज के मर्दों पर या लोगों पर ये ज़रूरी है कि मियाँ और बीवी एक दूसरे से ऐसी मोहब्बत करें, हयात में भी मोहब्बत हो और मरने के बाद भी मोहब्बत हो, ताकि लोगों को ये पता हो और कि ये आइडियलिज्म की बातें नहीं है बल्कि हुजूर की सुन्नत है कि औरत की इज्जत करो और घराने को। और इसके कुछ भी बरक्स होगा तो वो यकीनन बुरी चीज़ होगी, गुनाह ही होगा इसके बरक्स, जो भी हकूक नहीं देता होगा शख्स अपनी बीवी के या कोई बीवी अपने आदमी के हकूक अदा नहीं करती। सादात है, सारा सादात का घराना इनसे, बेशक बेशक, तो ये सोचना चाहिए, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर, बेशक, तो नूर का घराना इनसे चला, बेशक। बहुत खूब जी जी सिद्दीक साहब, बिस्मिल्लाह कीजिए। माशाल्लाह अहमद भाई ने बड़ा अच्छा शेर कहा है आला हजरत का, तो मैं वही कलाम पेश कर रहा हूँ कि सुबह तैबा में हुई बटता है बड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का, बारहवीं के चांद तेरा
सब घराना नूर का और ताज वाले देख कर الله أكبر الله أكبر أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة
وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. آمين يا رب. जनाब बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, वेलकम बैक कहते हैं एक मरतबा फिर, और उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ जहाँ भी हैं खैरियत से हैं। आज का रोज़ा भी बेहतरीन अंदाज में गुजरा, पहला अशरा हमारा मुकम्मल हुआ। अपनी दुआओं में, मग़फ़रत की दुआओं में हमें याद रखिएगा। जनाब आज का जिक्र जो था हमारी इस महफिल का, हज़रत खदीजा का ख़ास तौर पर जिक्र रहा और हज़रत अली करम अल्लाह वजह का एक कौल मेरी नज़र से गुजरा जिसका मफहूम कुछ यूँ है कि रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है कि अपने ज़माने की बेहतरीन औरत मरियम थी और उसी हिसाब से अपने ज़माने की बेहतरीन औरत बीबी खदीजा हैं। तो हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। जनाब हमारे पास अफ़ान हुसैन साहब मौजूद हैं यहाँ पे कलाम के लिए, और मैं चाहूँगा कि इस प्रोग्राम को इख्तिताम तक पहुँचाने में हमारी मदद करेंगे, क्योंकि हम इस प्रोग्राम को पूरा तभी करेंगे जब कलाम सुनेंगे। जी बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि Ya Rasulullah wa sallam alayka ya जमाना
छूट जाए Allah ya karo Ramzan Pakistan